from a couple of webinars attended at various forums. Mayurji has really made a great effort putting that together in a presentation with some things that we both have done together. So guys, welcome to today evening, and let's get into the detail. So we know that this pandemic COVID-19, ये उस बाला का नाम है जो बहुत जल्दी भागने तो वाली है नहीं. And now I am very sure everybody has understood that there are certain things which need to be really thought upon. There are certain things which need to be really changed for our businesses in a very short run. And this COVID-19 is not going to run away by, you know, summer or winter or, you know, rainy, anything like that. So we know because of lockdown and because of pandemic, our businesses had been affected like anything. There are no cash flows. There is absolutely no business, I would say that. So regardless of what has happened and what is still in the continuation, and I think we all came to know yesterday that the lockdown has been extended for another 15 days. So pehle hum soch rahe the ki shayad main ye kaam shuru kar dunga, dukaan khol dunga, business chalu kar dunga, factory chalu kar dunga, but there are more couple of questions in front of us to be answered first. So the whole idea of we discussing about this is that yes, COVID-19 is not going to go in a very short time, and yes, there would be a lot of implications on our business which we need to rethink upon, and we think that could be only handled if we move in the right direction, certainly with the required precautions that we are already undergoing or we are foreseeing in terms of our business processes, in terms of our customer interaction approach, in terms of our delivery process, everything. So this is a very beautiful thought that Mayurji has put down. The world as we have created it is a process of our thinking. It cannot be changed without changing our thinking. And why this is very critical now is, मतलब दुनिया तो सोचने से ही बदल सकती है, और अगर हमको बदलना है, हमारे बिजनेस के तरीकों को बदलना है, तो सबसे पहले हमको हमारी सोच को बदलना होगा. क्या बदलाव करना है, what we need to rethink, relearn is something we are going to take over now. Effects of lockdown, as I already discussed, a couple of things, as you can see the listed down, मतलब there is no cash flow, there is no turnover, absolutely most of the businesses, some are working, who are into initial commodities, who are into supply chain of initial commodities, someone from pharma, medical, other, where it is necessary to keep on working, sabji, you know, whatever we have on in terms of our food requirement, that all things are working, but yet we have a lot of discontinuity in the business, a loss of turnover, a loss of cash flow. Definitely a lot of service sectors will have shorter labor supply. Some have already witnessed their laborers have gone back to villages, and we don't see them coming up in the near future. Some have their workforce tied up to their site locations and other things. Most of us have is an inventory which I would say would become dead in near future. We don't know if it is perishable item, what is the expiry for the products that you are holding in your warehouses, godowns, shops, everywhere. So all these things are just because of the lockdown. Lockdown zaruri hai, but uske symptoms, uske jo problems hai, wo hamare samne aaj khade hue hain. To kya aapko lagta hai ki jab lockdown open hoga, tab hame kya karna chahiye? So how we deal with this, all these things which are lying in front of us. So we kind of understood some 5-step process which we define as 5 R's. ये 5 R को अगर हम अच्छी तरह समझ ले, इनको अच्छी तरह second thought, थर्ड थॉट दे दे, तो मे भी शायद हम हो सकता है कि हमारा कुछ परसेंटेज ऑफ बिजनेस वी वुड बी एबल टू रीस्टार्ट एज सून एज द लॉकडाउन ओपन्स अप. सो द फर्स्ट आर दैट वी टॉक अबाउट इज रीडिफाइनिंग, इज रीसॉल्विंग. मतलब ये जो पजल है हमारे सामने, हमारे बिजनेसेस के सामने जो चैलेंजेस है, उसको हम कैसे पहले आइडेंटिफाई करें. सो वी हैव टू रियली फाइंड आउट what are the priority things that you need to take care of if you want to start your business from tomorrow, if you have to open your shop tomorrow, if you have a retail showroom, if you have some manufacturing, anything which is there, if you have a trading activity, what are the first 5-10 things that you need to think upon, that you have to plan accordingly, that you have to list down, so that you know ki kal shuru karne ke liye pehle 10 cheeze mujhe kya zaruri hai.
सेकेंड यू हैव टू बी इन कम्युनिकेशन. ये तो हम जब लॉकडाउन जब से चालू हुआ तब से प्रायोरिटी है कि डोंट लूज द कम्युनिकेशन. आज यू आर लिविंग इन 21st सेंचुरी वेयर देयर आर मींस एंड मींस ऑफ डूइंग कम्युनिकेशन एंड कम्युनिकेशन विद योर internal team, with your suppliers, your contractors, subcontractors, and your customers is very important. यह मुझे पता है कि हम में से किसी ने शायद इसको बंद नहीं किया होगा. And we would have our own ways of communicating with our people, with our customers at the same time. Think about if your workforce, आपके पास 10 लोग हैं तो आप 5 के साथ कैसे काम कर सकते हो. कौन से employees ready है आने के लिए, कौन कहाँ रहता है, who falls into red zone, who wouldn't be able to come into a short notice, who can come up in a short notice, all those things. So, hume pehle redefine karna hai what is the current position right now for us. Once we identify this, we come to a second position where we talk about resilience, is how we retain that. Kya hai aur ab hum usme kya retain karenge. Based on other things, what needed to be retained or what needed to be given a rethought is your short-term profitability. आज हमारे पास में cash flows नहीं है, business cycle बंद हो चुका है, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि what things can be taken into immediate effect where you can improve your liquidity as soon as you open your shop or open your business. We have to really be, वो जो कहते हैं ना, खैर हम तो है ही देसी है, तो मैं मानता हूँ कि कंजूसी हमारे खून में रहती है, मतलब don't mind me, but that is how I believe where we are very, very much concerned about our expenses and our earnings. And that's a very good thing. And that's the reason people do admire across the globe that Indians are very smarter in terms of saving and planning for them. So we need to foresee ki hamare paas kitna cash flow hai, kitni liquidity hai, kitne samay tak humko ye support kar sakti hai. Jo cheez mein hame, if we don't have to really make that expense, try to curtail that. Don't withdraw money from the business. This is one of the most important thing. अब आप ये भूल जाइए कि अगले 6 महीने आप आपके बिजनेस से कुछ अर्निंग्स अपार्ट फ्रॉम व्हाट यू नीड एज अ ब्रेड एंड बटर, यू डोंट थिंक ऑफ रिमूविंग दैट फ्रॉम द बिजनेस. क्योंकि सबसे ज्यादा जरूरत बिजनेस में आज आपको पड़ेगी आगे चल के, तो वह आपकी लिक्विडिटी की. सो व्हाट एवर प्रॉफिट ऑल्सो यू वंस यू स्टार्ट अर्निंग, आई थिंक यू हैव टू रीइन्वेस्ट दोस प्रॉफिट्स इन योर बिजनेस बैक अगेन. एनीथिंग मयूर जी, यू आर ट्राइंग टू टेल समथिंग हियर? अत्ता अत्ता वाला क्या बोले? यस समित, थर्ड इज या एंगेजमेंट आणि हे बघा दुसरी कंटिन्यू स्टार्ट व्हिडिओ म्हटले चला. वी हैव आयडेंटिफाइड व्हाट वी हैव एंड वी हैव आयडेंटिफाइड दिस स्टेटस ऑफ आवर सप्लायर्स, आवर बिजनेस प्रोसेसेस, आवर कस्टमर्स. कंटिजेंसी प्लान, वी कॉल इट द प्लान बी. मतलब अब ये आप तो समझ गए होंगे कि जिस तरह से हम पहले बिजनेस करते थे डेफिनेटली चेंजेस हमें करने हैं. एंड जैसे पहले काम होता था शायद अब वैसे होना बहुत मुश्किल है फॉर मेजॉरिटी ऑफ द बिजनेसेस. तो वी नीड टू हैव दैट प्लान बी. कि हमने शायद हमारे एएमए के सेशंस में ये भी सीखा था, 80-20 प्रिंसिपल सीखा था, देयर लॉट ऑफ थिंग्स वेयर यू हैव लर्न्ड हाउ टू प्रायोरिटाइज थिंग्स. सो यू हैव टू रियली फाइंड आउट व्हाट थिंग्स कैन बी स्टार्टेड विद मिनिमम एफर्ट्स. कितना परसेंट ऑफ बिजनेस हम ध्यान दे सकते हैं. हो सकता है आपके 20% कस्टमर्स होते थे जो आपको 80% रेवेन्यू देते थे. इट कुड बी एनीथिंग, देयर कुड बी सम प्रोसेसेस व्हिच इट इफ इमीडिएटली टेकन इनटू बिजनेस एटलीस्ट वुड पुट यू बैक ऑन द फ्रंट. इट विल मेक यू स्टार्ट वॉकिंग रादर देन इंस्टेड ऑफ रनिंग. हमने कस्टमर्स से बात की, हमने अपने सप्लायर से बात की, तो वी नो कहाँ प्रॉब्लम है, किस सप्लायर चेन को हमको चेंज करना पड़ेगा. What our customers are now thinking about you, both tumhara product, how they are going to really conduct business with you, all those things jo aapne first step mein unse sampark karke unse communicate karke samjhi thi, now you have to put it on paper and see which is the first one, the lowest hanging fruit kehte hain startups ki bhasha mein, where we you identify which is the easiest way to get into business fast. The mantra of successful business is to sell what is needed now, what can be started. क्या काम स्टार्ट हो सकता है कंसिडरिंग वॉट एवर कंडीशंस वुड बी इन योर एरिया ऑफ एस्टैब्लिशमेंट, इन योर एरियाज ऑफ प्रैक्टिस, इन योर एरियाज ऑफ बिजनेस. व्हाट इज इन डिमांड, इमीडिएट डिमांड किसका है, दैट इज यू मे हैव टू पिवोट योर आइडिया, यू मे हैव टू चेंज सर्टेन प्रोडक्ट्स ऑल्सो दैट यू हैव बीन कैरिंग फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम. द फोर्थ वन इज
definitely we have to relearn and retain. Retrain or relearn ये बहुत ज़्यादा important है अभी के लिए, because that's how you, the only way you are going to understand the new normal. जो normal पहले था वो normal अब नहीं मिलेगा. Most of the industries won't be able to work exactly the way they used to work before. And we have to accept this fact. The faster you accept this fact, the faster you get back to your business. So you have to relearn things. You have to learn new skills, new opportunities in your sectors. You have to train yourself and you have to train your workforce who come back to business. Aisa ho sakta tha, maybe you have some operator or some skillful person in your process and he's not able to join your business immediately, or even he may not join you for the next 3, 6, 4 months, I don't know. So you have to make sure that if that process is important, you teach to their employees who are already getting back on track. Ye bahut zaruri hai. Yes, it would take a lot of effort from your side to make, retrain people to, you know, to really, कहते ना मतलब उस तराजू पे आपको हर जो स्किल, हर वो ट्रिक, हर वो इम्पोर्टेंट प्रोसेस जो आपके बिजनेस में जरूरी है, उसको अगर करने वाला बंदा आपका पर्सन, आपका टीम का एम्प्लॉय वहां नहीं है, तो यू हैव टू रीस्किल और रीडिवाइड दोस स्किल्स इनटू सर्टेन नंबर ऑफ पीपल दैट यू हैव ऑन ट्रैक. And the fifth one that we think is more important is definitely reframe now. Now, once you have identified what needs to be changed, you have reskilled, you have retrained your people, the whole idea is to pivot, is to really see what business policies are now taking shape, kis ki cheez ki demand ya kya regulation change ho raha hai, which will make you change your whole business process. There would be new competitors also coming who are fast movers into the market, who have identified these opportunities. And they're again eating off your business market. हम अभी तक देखते हैं, काफी सुनते हैं, काफी रोष है लोगों में e-commerce को ये क्यों permit कर दिया, वो क्यों permit कर दिया. But you know there are certain things which we cannot control. ठीक है, there is something we have a podium where we can represent as collectively together and express our concerns. But that is one point of the business. At the same time, you have to see them as competitors and you have to re-equip yourself. Take on that competition very well. I would say go digital definitely, which has been, you know, since a decade where people have been trying to learn and teach and, you know, spread that word of going digital. But I think situations like this would make you to do that. Otherwise, you will perish. I think Mayurji, you can continue from here. Okay. And guys, if you have any questions, post it on the WhatsApp group. Definitely, we'll take it in the last 5 minutes. Yes. Thank you, Samit. From here, I'll just like to continue. So we have seen just right now what are the... I'm audible, everyone? Yeah, good. Yes, okay. Good for me. Just now, we have seen the what are the 5 more important R's which are very much required just to sustain yourself and to make yourself comfortable in the whole scenario of this COVID-19. Moving forward, some of the important things which I'd like to... which are very much required, I think, is the advanced tools to come out. The first is... Samit, can you move forward? Yes, slide. Yes. Because the host has locked my slide screen share. Okay, thank you. Now the first is moving forward about this towards vertical integration. The foremost important thing as of now is everyone know. Itna pehle to humne digital ya telecommunication ya webinar zooming kabhi kiya nahi. Now the situation has come. We are enjoying these webinars, video conferencing, meetings, everything online. But we have to make these things as a normal in our day-to-day business activities. We have to interact with our customers as well as suppliers also on this meeting, doing the web meeting and zooming or every now and then. Because ultimately, by following the principle of social distancing, it's not that something we are social distancing is only for 1 month or 2 months. It will be more than 9 months or maybe 1 year. So in our day-to-day practice, we need to upgrade ourselves with respect to all this technology upgradation, everyone. So video conferencing, webinars. So that is very much important for on behalf of customers, on behalf of suppliers, on behalf of, for the sake of development of the our staff and labor force also. I would add one point over here, Marjit. So businesses where conferencing is not a solution for serving their customers, I think retail customers, retail, yes. They need to relay out the whole shop they have so that they make sure they
follow the social distancing norms, because it's not just because somebody or the government is asking you to do so. It's very critical for you to have that in your business and give that trust value to the customer. Yes, that you're taking care all the steps, you're taking care of their own customers very well. Yes, very true. Yes, moving forward. Samit, next slide. Yes. The R&D work, जो अभी तक हम लोग कहते थे कि research and development, it is only required with respect to manufacturing activities. No, I think now every business needs to just realign all his activities, what he is doing at present. वो किस तरह से raw material procure करता है, किससे procure करता है, we are very much dependent on some imports which are also related from China and such other things. So if you really want to encash this anti-China sentiments, we have to really reframe the whole supply of raw material from various sources, realign them. हमें अलग अलग sources को वापस rearrange करना पड़ेगा शायद, नए sources ढूंढना भी पड़ेगा, and we would like to concentrate on every aspect. देखिए यहाँ पे distribution, assembly, molding, engineering. There is also one good concept coming in this COVID. It is recommended that number of things we should go for outsourcing. जो नॉन कोर एरियाज थी हमारी उसको डिसकंटिन्यू कर सकते हैं क्या हम लोग, जो वैल्यू एडिशन हमारे इसमें बिजनेस में नहीं था. एक इमोशनल अटैचमेंट बहुत सारी एक्टिविटीज में हमारा रहता है, वी शुड डिसकंटिन्यू दोस थिंग्स अनलेस एंड अंटिल इट इज गोइंग टू वैल्यू एट योर होल बिजनेस एक्टिविटीज. जैसे कि यहाँ पे कहा गया कि यू हैव टू जस्ट वेरी स्पेसिफिक ऑन द कैश फ्लो, सो ऑल नॉन कोर एरियाज वी शुड बी डिसकंटिन्यूड एंड प्रॉपर आउटसोर्सिंग ऑन वेरियस फ्रंट शुड बी प्लान्ड. सो R&D रिसर्च एंड डेवलपमेंट is a big concept, but every businessman, chahe jaise bhi Samit ne kaha retailer ho ya chota shopkeeper ho ya wholesaler, usse khud ko bhi dekhna padega ki kahan se main procure kar sakta hu aur minimum of inventory, jitni kam inventory utna better business, utna less working capital blockage. Ye sari cheeze hum log tabhi possible kar sakenge jab hum log pura hamara supply arrangement ko sahi dhang se manage kar sakte hain. Samit, yeah. I think Samit has gone. No, I'm here. I've moved the slide. Yes. So friends, again, coming back to technology, yes, aaj ki zarurat hai. Technology is integral part. Now, services are definitely going to have more leverage on keeping themselves with the help of technology. But iska matlab ye nahi ki jo non-tech business hai ya hamare aisa bol sakte hum log जो प्रोडक्ट बेस्ड एक्टिविटीज है, मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडिंग एक्टिविटीज, उसमें भी कहीं ना कहीं हमको टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा. जब रिसेंटली फेसबुक और जियो जिस तरह से अब साथ में जुड़ के एक रिटेल बिजनेस आउटलेट ओपन करने वाले हैं आने वाले समय के हिसाब से, एंड वी हैव टू अवरसेल्फ मॉडिफाई अवर ऑल बिजनेस स्ट्रेटेजी अकॉर्डिंगली. सो इस तरह से मुझे लगता है टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा इंटीग्रल पार्ट है. बट सी, एक बेसिक मैं एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट शेयर करना चाहूंगा, आज भी हमारे यहाँ पे क्लाउड बेस्ड अकाउंटिंग नहीं है. And we many times recommend ki bhai cloud-based accounting karna, even CAs are also not updated to that extent. So ye ek choti si activity hai jo shayad humko technology based karna padega, so that keeping in mind the social distancing aspect also and moving forward also. So such are the things we are now to adopt every technology aspects in our day-to-day routine activities where we can take the maximum out of those things, hum uska benefit le sake. Aur mujhe ek lagta hai ki yahan pe कुछ नए प्रोडक्ट के लिए, नए सर्विसेज के लिए शायद हम लोग हमारे लिए स्कोप अगर ढूंढ सकते हैं इस सिनारियो में, दैट विल बी द ग्रेट थिंग. वी हैव टू वर्क इन अ वेरी कोलैबोरेटिव वे एंड इन अ नेटवर्किंग मैनर. शायद ये सिचुएशन बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज भी लेकर आया है जो हमें शायद हमको अभी सोचना पड़ेगा. देर आर मेनी ऑफ द एरियाज वेयर विच आर नॉट वर्किंग अर्लियर, सो दैट वी कैन फाइंड आउट दोज एरियाज. अभी सबको मालूम है पिन टू प्लेन एवरीथिंग इज बीइंग सप्लाइड बाय चाइना. एक छोटा सा खिलौना भी है तो हम वहां से इंपोर्ट करते हैं. सो वेदर द थिंग्स कैन बी अरेंज इन अ कोलैबोरेटिव वे दैट वी 10 15 20 पीपल जस्ट वर्क इन नेटवर्क और कोलैबोरेटिव वे एंड ट्राई टू मेक दोस थिंग्स इन इंडिया इटसेल्फ. तो ये जो हमारा कहते हैं इमोशनली तो हम लोग काफी अभी यूनाइट हो गए, लेकिन इकोनॉमिकली अगर यूनाइट होंगे तो आई थिंक इन द लॉन्ग रन इट विल बी अ ग्रेट वैल्यू एडेड इम्पैक्ट इन द होल बिजनेस सिनेरियो. जो SME में अगर ग्रोथ करना है तो कोलैबोरेटिव वे, we can't be over dependent on government because for all this grant and benefit and freebies or
कुछ स्टिमुलस वो इतना ज्यादा मटेरियल इंपैक्ट नहीं करेंगे अनलेस एंड अंटिल वी चेंज द होल स्ट्रेटजी ऑफ वर्किंग इन अ कोलैबोरेटिव एंड नेटवर्किंग वे. सो दैट वाज आई रिकमेंडिंग एवरीवन कि इसमें बहुत जरूरी है. यस समित लास्ट वन. समित कैन यू मूव फॉरवर्ड द स्लाइड. यस अगेन द प्लास्टिक मनी ट्रांजेक्शन ये सभी को पता है. एवरीवन नीड्स टू डू ऑल दिस बैंकिंग फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन नेट बैंकिंग कस्टमर सप्लायर इवन द पेमेंट्स टू द एम्प्लॉयज एवरीथिंग वी नीड टू शो शिफ्ट ऑन दिस ई मोड. शायद बहुत सारे लोग अभी भी हम उसको ट्रेडिशनल वे में वर्क कर रहे थे. सप्लायर्स का रिकवरी हम लोग रिकवरी के लिए भी फॉलोअप करने के लिए हमारे पर्सन को रिकवरी के लिए भिजवाते थे कस्टमर्स के पास पेमेंट के लिए सप्लायर्स को. सो ऑल दिस नीड्स टू बी रीअरेंज एंड दिस इज द टाइम एट लीस्ट व्हेन वी आर नॉट टोटली इन द बिजनेस वी कैन प्लान द स्ट्रेटेजी. सो आई वुड रिकमेंड जस्ट टू एंड ये वन फाइन डे होगा नहीं एकदम से तो धीरे धीरे शायद हम लोग इसकी हम लोग एक मानसिकता बना ले आपस में कि किस तरह से हम लोग स्ट्रेटेजिकली शिफ्ट करें धीरे धीरे कुछ एक्टिविटीज को तो शायद हम लोग हमारे फाइनेंशियल एक्टिविटीज हमारे सिस्टमैटिकली अलाइन हो जाएंगे हमारे बिजनेस एक्टिविटीज के साथ में. I think yes. Samit, can you move forward? Yes. And the last and most important is the advantages of such methods. We need to follow this successful social distancing. We need to follow this collaborative way. Reduction in the operation cost is very much required. And it is a summary overall. Exchange of demand and needs accordingly, and what are the multitasking we can do on the same way at the same forum while conducting our business activities. So I think here we conclude both of us the Gyan session which was being allotted, giving all the briefings how to start this in this business during the course of lockdown. And we are ourselves not sure for how many days this lockdown will continue in the near future also. So it will be trial and error method which will be followed by the government. So let's start in the best and positive way in the near future. Thank you. Over to Bhupesh. Yes. Over to you. Thank you. Thank you, Mayur Bhai, Samit Bhai for wonderful presentation. Sanjay Ji bhi hamare saath hain. Vaise aap sabhi log jante hain. It's not a new name with us, but still I... have to do his introduction for people who are coming for the first time. So, meanwhile, jab tak live kare, main unka introduction padhta hoon. Mr. Sanjay Arora is currently the chair of the board of directors of AISEC of the Nagpur chapter. And he's also on the board of advisors of Lemon School of Entrepreneurship and Panache Finishing School. He is an active Rotarian since 1992. And became the president of second largest club of the district, Rotary Club of Nagpur North, in 2002. He led the first and only international Rotaract exchange team as a team leader to Sydney, Australia in 2002. He was again the team leader of Rotary Friendship exchange team and is very active socially, a founder president of BNI Nagpur chapter, was the founder chairman of marketing forum of PIA, past chairman of Nagpur Roundtable 83, the past master of Lodge Corinth, secretary of Mahavir International, current president of the Advertising Agency Association of Nagpur, a yoga exponent, is a qualified yoga instructor and conducts free yoga classes with his wife Shalini at Chitney Center, Nagpur, and has authored practical book on yoga, Simple Yoga for a Healthy Life, which is available on Amazon. Sanjay holds a PhD in brand management, marketing communication and consumer behavior and has an MBA postgraduate qualification in public relations and modules in brand management and digital marketing from IIM Bangalore. It was way back in 1987 that he founded Shells Advertising, the company he co-founded. One of the Central India's largest advertising agency, which boasts over a dozen creative awards for its creative campaign. A little over 10 years, Shells became the first agency from the region to go overseas with its full service branch in Dubai. He is the recipient of Vocational Excellence Award at Rotary International and has a keen interest in academics and over 32 years of practical experience
have made him much in demand faculty at various management institutions with brand management, advertising, and public relations. He has been faculty with IMT Nagpur, Department of Business Management, Nagpur University, and guest faculty at many other institutes, including Manipal University, Dubai campus. Sanjay is also a TEDx and keynote speaker, human resource and corporate trainer, conducting training programs and workshops on leadership, creativity, team building, motivation, strategic brand building, etc. With that, that's the introduction. I think he hasn't come online. If you all can wait a second, I'll call him up and ask him to come. Till then, what I'll do, we have Dr. Atul Yadgireji also with us. Okay. And he's also taken a couple of seminars with webinars with Thai Forum. And I definitely think so. He has a lot to talk about. So maybe we can, the moment you get Sanjayji, I'll ask Atulji to at least talk about on that. Atulji, is it okay if I unmute you? I'm just again looking back and unable to find him. Atulji, if you can hear, you can unmute yourself. I think he has unmuted himself. He's not answering. Well, I spoke to Sanjayji. He'll be here any minute. Okay. But otherwise also has unmuted himself, but awaaz nahi aa rahi hai. Chali, never mind. Sanjay sir is with us. Great. Sanjayji, welcome. Check. Hello. Yeah, we can hear you, sir. Hello. Yes, sir, we can hear you. Hello. Yes, sir, we can hear you. Hello. You are audible. Audible? Yes, yes, yes. Yes. One second. I'll just get my earphones if I can find them. Okay. मैंने काफी लोगों के वीडियो भी बंद किए हैं थोड़ा नेटवर्क इशू जा रहा था अगर कोई चालू करना चाह रहा है तो आप बेशक कर सकते हैं आई थिंक लेट्स अनम्यूट कमलेश भाई मे बी ही माइट हैव समथिंग टू से ओके या गो अहेड कमलेश भाई या ऑलरेडी संजय भाई इज हियर सो वेलकम संजय जी सर हाउ आर यू डूइंग Yeah, great, great. The entire AMA is waiting to hear you. I hope it's not a letdown for them. Yeah, let me know whenever you want me to start. I can start right away. Sir, voice is low. Actually, your voice is just. Up volume, but yes, sir, Sanjay bhai. Friends, as you are aware, Sanjay bhai. In fact, during our installation also, Sanjay bhai had presented fantastically. So, it's always a pleasure. He's the most popular guy who has taken a session in Amaravati Management Association, I think. Yeah, yes. I'm thankful to you all. In fact, you built it up in such a way that it became that. Sanjay sir, आपकी सभी तारीफ तो कर दी भूपेश सर ने, लेकिन आपकी जो शायरी की तारीफ हम रेखता पे देखता हूँ मैं, I think he has missed that thing. वो बहुत कम लोगों को पता है इसलिए हाँ जी हाँ यस यस अभी अभी आवाज ठीक है बेटर यस ठीक है या क्लियर यस सर इट्स गुड ओके या या सो यू वांट मी टू बिगिन यस सर प्लीज या सो वन मोमेंट आई जस्ट पुट ऑन माय प्रेजेंटेशन एंड देन शेयर स्क्रीन सर वॉल्यूम और बढ़ सकता है तो देखिए इट्स मुझे ना ये निकाल के एक बार कोशिश करता हूँ लेट मी लेट मी दैट यस प्लीज इज दिस बेटर क्या यस सर अब बेटर दिस इज बेटर ना सो आई फ्रॉम हियर वन सेकंड आई विल हैव टू शेयर स्क्रीन सो शेयर स्क्रीन This one. All right. So I'm all set. Yes. Audio and all is good. Yeah. Okay. So good evening, everyone, and
I'm so grateful again, once again, to be with you all. It feels really nice. AMA is like family now, I believe, for me. So it doesn't take much. He called me and I said, whenever you want, whatever you want. So the idea is all of us are feeling that pain. Fortunately, aaj hi announcement hua hai, kal raat mein, ki things are going to open up a little from Monday onwards. Though the state's directives have yet to come, but from at least from the national home ministry, we got some idea. So things will probably improve, but the whole idea remains that how do we, the topic is mastering the new normal that we are all facing, and how to keep the business not just going, so not just survival, but even in this, is there a chance for a growth overall? So that's what we are going to be looking at as we move forward. The idea is simple. One, first priority, survive. Second priority, grow. So let's get cracking with that. While I'm making this presentation, I wanted to be very clear that this is something which is going to be, one size does not fit all in our case, because lots of businesses are going to behave differently. There's a variety of businesses that we come from. So not all of the businesses are going to behave the same way, and neither are all the points going to be applicable for all the businesses. But I am sure, like I've shown in the visual, there's a Cinderella shoe which fit only Cinderella, right? There's in the story. Similarly, we will find a couple of shoes in this which will fit our business. Whatever be our business, I try to encapsulate issues which can make sense to a lot of businesses. So not everything, yes, because there are going to be businesses like your travel and tourism, which is going to take a very long time to come out of where they are now. And really, there's very little that they can do about it. So yes, there are issues with some which are more critical, whereas in other cases, things will move faster. So one size is not going to fit all. Not everything will be applicable to everyone. So don't think that everything can be applied right away, but look at and cherry pick things which can apply to your businesses. So therefore, maine likh diya upar jaise hum ads mein likhte hain, conditions apply to this presentation. Ye naya daur hai, naya daur movie aayi thi bahut pehle, par abhi ek naya daur ye chal raha hai. और ये नया दौर कहता है कि अनयूजुअल इज द न्यू यूजुअल. जो आज तक हम जिसे यूजुअल समझते थे, हमें ध्यान में भी नहीं आती थी जो बातें, वो अब नहीं चलेंगी और कुछ और चलेगा. जो आज तक हमें अनयूजुअल लगता था, वो अब यूजुअल हो जाएगा. सो माय कोट फॉर दिस होल पीरियड एंड मेनी मेनी मंथ्स टू कम वुड बी अनयूजुअल इज द न्यू यूजुअल. आई हैव जस्ट पुट सम एग्जांपल्स ऑफ हाउ दिस न्यू यूजुअल इज गोइंग टू बी और द अनयूजुअल इज गोइंग टू बी. All of us who used to hug our friends, group hugs, etc., are going to be out. People are going to just say namaste from a distance now. So when we meet people, friends, etc., chote sheharon mein to zyada hota hai, immediately hug karte hain hum log. Aur wo humko apni tendency jab khulega, wo tendency ko rokna padega consciously. So this is going to be the new usual. Shaking hands again in a business environment, we tend to do it, but then again, this is not going to happen for a very long time to come. And again, a namaste is going to serve probably more than your shaking hands. ये नया दौर होने वाला है. अब there can be many such examples of the naya daur, but let's look at get closer to how things are going to be. So the human body, it has been major organs की हम बात करें, तो medical science tells us there are 78 organs in the human body. In around 1991, India में आते-आते about 95, we developed another organ, and this was this. अब हम एकाद किडनी के बिना चल सकते हैं, पर इसके बिना नहीं चल सकते हैं. सो वी डेवलप अनदर ऑर्गन व्हिच इज एन इम्प्लिसिट पार्ट ऑफ अस. अब यही 78 ऑर्गन्स में 2020 में दो नए ऑर्गन हमको डेवलप करने पड़ेंगे, और वो कॉन्शियसली करने पड़ेंगे. आदत नहीं हो तो उनको अपने को आदत बनाना पड़ेगा. एक ऑर्गन नया ये लेके घूमेंगे हम साथ में, ये मस्ट हो जाएगा हमारे लिए. जेब में हमेशा रहेगा, चेहरे पे लगा रहेगा या तो, या कैरी करना ही होगा हमको. और दूसरा ये रहेगा, बॉटल ऑफ सैनिटाइजर, वेदर हमारी कार हो, मोटरसाइकिल हो, ऑफिस हो, एक साथ में छोटी बॉटल हमेशा चलेगी. तो दो नए ऑर्गन आप समझ लीजिए आपके शरीर में जुड़ गए, तो अब हमारे शरीर के ऑर्गन्स की टोटल काउंट 81 हो गई. फॉर सम इवन नाउ देयर इज नो चेंज, एंड टू देम आई कैन ओनली से माय कंडोलेंसेस टू देम. जो चेंज नहीं करना चाहेंगे अब, दे आर लाइक दैट प्रोवर्बियल ऑस्ट्रिच हु हैज इट्स हेड इन द सैंड एंड देयर इज नथिंग but extinction usually, because you will not be able to survive without change. Thoda ho zyada ho, change sabko karna padega. There is no other choice apart from that.
सो दो चॉइसेस हैं हमारे पास, एक है अडेप्ट, दूसरी है गो एक्सटिंक्ट. यू विल, एज आई एम सेइंग, आई कैन नॉट रीएम्फसाइज दिस, हर कोई भी बिजनेस हो, हर बिजनेस में, इनफैक्ट बिजनेस ना भी हो तो भी हमारे बिहेवियर में भी हमको चेंज लाना होगा अगर हमें सिर्फ सर्वाइव भी करना है. तो ग्रोथ की तो बात आगे की है, तो नई सिचुएशन को हमको अडेप्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज वी आर गोइंग टू बी आउट ऑफ द मार्केट प्लेस. इट इज एज सिंपल एज दैट. ह्यूमंस हैव ऑलवेज फेस्ड टू सिनेरियोस, यू नो, वन इज थिंग्स विच वी कैन कंट्रोल. एक सिनेरियो होता है जो हमारे, सॉरी, बियॉन्ड कंट्रोल होता है, जो जिसपे हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता. ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं. अभी के संदर्भ में हम बात करें तो वायरस के ऊपर हमारा कोई नियंत्रण नहीं है, वो कैसे म्यूटेट करेगा, कैसे बिहेव करेगा. फॉर्चुनेटली इंडिया हैज बीन रियली सेव्ड, इन द सेंस इंडिया हैज बीन वेरी लकी, तो जो चीजें स्पेन, इटली और यूके और यूएस में हुई वो हमारे यहाँ नहीं हुई, इसलिए हमारा इन्फेक्शन रेट, हमारा लोड रेट, हमारा मॉर्बिडिटी रेट, हमारा मॉर्टेलिटी रेट कम रहा. सो और आगे कैसा होगा ये हमें नहीं मालूम, हमारे नियंत्रण के बाहर की चीज. न्यूज जो हम कंज्यूम करते हैं वो डिपेंड करता है क्या होने वाला है, क्या होगा और कैसे हमको, हमारा उसके ऊपर भी कोई नियंत्रण नहीं है. इन्फेक्शन अभी कम होगा, अगर कह रहे हैं गर्मी में कम रहेगा, उसके बाद फिर बढ़ेगा. यूएस में भी जो हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं वो यही बता रहे हैं कि वेव्स में आएगा और उनके फॉल में एक और वेव आएगा, हमारे मे बी मानसून में एक और वेव आ सकता है जब फ्लू फैलता है, तो ये भी वेव्स में चलेगा. ऐसा नहीं कि अभी नियंत्रण में है तो फिर आगे भी नियंत्रण में रहेगा. आज ही एक रिपोर्ट टाइम्स ऑफ इंडिया में मैं पढ़ रहा था कि दिस इज लाइकली टू बी विद अस फॉर द नेक्स्ट टू इयर्स, इवन इफ देयर इज अ क्योर फाउंड, इवन इफ देयर इज अ वैक्सीन फाउंड, दिस इज गोइंग टू बी विद अस फॉर द नेक्स्ट टू इयर्स एंड इट इज गोइंग टू कम इन वेव्स. सो ये भी हमारे नियंत्रण में ही है. इंस्टीट्यूशंस का खुलना और बंद होना, स्कूल्स बंद होंगे, खुलेंगे, ऑफिसेस कब बंद हो जाए, फिर से कब खुल जाए, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, अगेन नॉट इन आवर कंट्रोल. सो देयर इज नो पॉइंट टॉकिंग अबाउट इश्यूज एंड कीप रिपीटिंग टू ईच अदर एंड bringing ऑल द पेसिमिज्म इनटू आवर लाइफ बाय जस्ट टॉकिंग अबाउट थिंग्स व्हिच आर नॉट गोइंग टू बी अंडर आवर कंट्रोल. नेशनल पॉलिसीज कैसे बनेंगी, इन सब को देखते हुए होम मिनिस्ट्री का रोज एक नया फतवा आएगा, कभी कुछ होगा, कभी कुछ होगा. बहुत सारी चीजें हमारे नियंत्रण के बिल्कुल बाहर है. वी विल हैव टू लर्न टू लिव विद देम बिकॉज वी कांट डू एनीथिंग अबाउट देम. नेचर इटसेल्फ जो भी होता है वो हमारे नियंत्रण के बाहर है. पर दूसरी सिचुएशन वो भी है जो बहुत सारी चीजें हमारे नियंत्रण में है, जिसे हमने अभी थोड़ी देर पहले न्यूज की बात की, तो न्यूज कितना और कहाँ कंज्यूम करना ये हमारे नियंत्रण में रहेगा. सो इफ यू आर एडिक्टेड टू न्यूज, सुबह से न्यूज बुलेटिन आप देखते रहते हैं, कई लोगों के कैबिन्स में मैं देखता हूँ एक छोटा टीवी लगा होता है या आजकल लैपटॉप के ही मॉनिटर पे कॉन्स्टेंटली न्यूज चलती है, तो अगर वो आपके सीएनबीसी में शेयर मार्केट की चल रही है तो ठीक है, बट अगर आप कॉन्स्टेंटली नेगेटिव न्यूज कंज्यूम करेंगे तो ऑब्वियस है कि आप अपनी लाइफ में बहुत नेगेटिविटी क्रिएट करेंगे. सो मैंने एक जगह पढ़ा कि पीपल हैव डिसाइडेड दैट दे विल कंज्यूम ओनली वन बुलेटिन और टू बुलेटिन अ डे एंड फिक्स्ड टाइम्स, जो मिलना है आपको वो मिल जाएगा पूरा. सो यू डोंट नीड टू लुक एट इट अगेन. मेजर डेवलपमेंट हुआ तो आजकल अलर्ट्स वैसे ही आ जाते हैं. So we need to decide how we can control some of the things that are uncontrollable. But otherwise, जो हो रहा है उसके प्रति हमारा रवैया क्या रहेगा, our attitude and response to it is completely under our control. Whether we get completely depressed by it or we do not want to get depressed by it, whether we react immediately to it and do something which is not thought properly, that is on to us. So our attitude and our response to what is going to be happening is completely going to be in our hands. Second, the control that we have is our physical and mental well-being. So, even in these times, we will have to ensure, despite staying confined within the four walls of our house, that we are still taking care of our physical well-being to begin with, because a lot of mental well-being depends on our physical well-being. So, if we are exercising for about 45-40 minutes a day, in whatever form, whether you are doing yoga, whether you're doing home gyming, whether you're doing some walking around the plot itself, 40 minutes of good exercise will release a lot of endorphins, etc., which are going to make you feel good from the inside. And therefore, it will reflect on your mental well-being also. And other things that can be done for mental well-being are, of course, meditations, etc. So each of us will have to find our own formula for this. But yes, we will have to find a formula for this. Now, what is again under our control is decisions that we make. So now, one is, as I said earlier, that we can impulsively react and make decisions without thinking them through, or we can hold decisions, think them through and take a better, more informed decision. So yeah, decision is always going to be ours. Situation
maybe beyond our control, but what decision we take based on that is going to be totally under our control forever. There are going to be questions and more questions that are going to keep coming up and be thrown up as things open up also, as to kya wo normal jo hum march se pehle dekhte the wo fir se aayega, ye prashn bana rahega. Will we see a spurt after relaxation from Monday? Kai countries mein hua hai ye, jab unhone open kiya, lockdown ko relieve kiya thoda sa. वैसे इंडिया के जैसा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन बहुत कम कंट्रीज में हुआ है, पर जो भी हुआ उसमें अगर उन्होंने जब रिलीफ दी तो सडनली दे हैव सीन अ स्पर्ट एंड दे हैड टू रिवर्ट टू द लॉकडाउन टू वंस अगेन. सो ये फिर से होगा क्या? वी डोंट नो. विल स्कूल्स, जिम्स, सिनेमास, फ्लाइट्स, मॉल्स एटसेट्रा बी सेफ अगेन, सिक्योर एज वी यूज्ड टू वंस अपॉन अ टाइम व्हेन गोइंग थ्रू देम? आई डोंट नो. सो ऐसे क्वेश्चंस तो हमेशा, और भी ऐसे क्वेश्चंस हैं. So these questions will keep coming and they will keep leading us to, you know, pessimism often enough. So what is the solution to this? Hota kya hai? Unresolved issues, questions jiske hamare paas koi answers nahi hote hain, lead to anxiety, which can result in pessimism. Hum negative sochne lagte hain, galat sochne lagte hain, which leads to depression. Ye puri ek straight equation hai. To ye equation ko hamara samajhna bahut zaruri hai. And we need to see how we can tackle this. So unresolved issues, ye questions jo humne kahe, aise kai prashn hamare zehen mein uth rahe hain ki hamare paas uttar nahi rehne wale, but what is under our control is not to allow it to lead to anxiety, because from anxiety comes pessimism, from pessimism comes depression. We will need to watch this equation very closely, and therefore this Castaway karke jo movie aayi thi usme bahut acha ek quote tha ki I have got What can I do? I've got to keep breathing, because tomorrow the sun will rise again. Who knows what the tide will bring tomorrow or could bring? So this Castaway movie had this Tom Hanks who gets shipwrecked and isolated and on an island, and he has no way to know whether he will live or die. This is when this comes in. कि जब मेरे पास ज़िंदगी और मौत के बीच में कुछ पता नहीं है, so then my only choice is to ensure that I can keep breathing, because कल सुबह सूरज, ये मालूम है कि कल सुबह सूरज जरूर उगेगा, और कल सुबह जो टाइड आएगी वो क्या लाएगी पता नहीं, अच्छी भी ला सकती है. सो वी हैव टू कीप थिंकिंग अबाउट ऑन द सेम लाइंस इन अ वे. सो लेट्स डू अ क्विक डेटा एनालिसिस. आई हैव गॉट अ लॉट ऑफ डेटा, उसमें से मैंने थ्रेश करके कुछ कम किया कि जो हो रहा है लॉकडाउन से, जो हुआ उसमें क्या क्या हुआ, जस्ट टू गिव गेट अस अ कॉन्टेक्स्ट एंड अ फिक्स ऑन व्हाट इज रियली हैपनिंग अराउंड अस. कंज्यूमर्स जो पहले काम करते चीजें करते थे अपने बिहेवियर में, काफी चीजें अलग तरीके से करने लगते हैं. तो ये लिस्ट है, वेरी क्विकली आई फाउंड फॉर यू ऑल, व्हिच विल मेक सेंस, कि ये टॉप 10 फास्टेस्ट ग्रोइंग कैटेगरीज रही अक्रॉस द वर्ल्ड ऑन ई कॉमर्स, यू नो, ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द स्क्रीन. ऑन द राइट साइड इज फास्टेस्ट डिक्लाइनिंग. तो वेरी कमलेश भाई और आप लोग देख के तो खुश हो गई, क्योंकि मास्क और ग्लव्स आपकी डोमेन है. तो देयर हैज बीन अ 670% rise in the e-com purchases of gloves. Cough and cold medicines are up 500%+. Dried grains rise, jo log store kar rahe hain, stock kar rahe hain, that is up 360%. Fruits etc. 326% up. Milk, cream etc. 279%. Bread machines, bahut sare log ghar mein breads bana rahe hain, they are up 650%. My wife is also smiling, she's sitting across me. Then soups are up 397%. Packaged food is up about 400%. वेट ट्रेनिंग जो घर में हम कर सकते हैं, दैट इज अप 300%. एंड वॉशिंग सप्लाइज एटसेट्रा आर अगेन 270%. तो ये दिस इज द टॉप 10 ऑफ द कैटेगरीज जो ऊपर बढ़ी हैं. और जो नीचे गई हैं, लगेज, किसको चाहिए अब, कोई नहीं लगेज खरीद रहा, नीचे 77%. कैमराज आर डाउन 64%. ब्राइडल क्लोथिंग, कोई शादी नहीं कर रहा, 63% नीचा है. विमेन स्विमवेयर, ऑन स्विमिंग जाएगा, डाउन 60%. एथलेटिक शूज एटसेट्रा डाउन 60%. ब्रीफ केसेज, ऑफिस जा ही नहीं रहे हैं, डाउन 80%. मेन्स स्विमवेयर 64%. मेन्स फॉर्मल वेयर, इनफैक्ट डेढ़ महीने के ऊपर हो गया. मैंने डेढ़ महीने में ट्राउजर नहीं पहनी है, मैंने डेढ़ महीने में शर्ट नहीं पहनी है. सो खरीदने की तो बात दूर है, वो ऐसे के ऐसे कैबिनेट में पड़ा हुआ है, दैट इज डाउन 62%. देन रैश गार्ड 59%, एंड जिम बैग्स 57%. सो दिस गिव्स यू अ आइडिया इन अ वे ऑफ व्हाट इज गोइंग डाउन एंड व्हाट गोइंग अप. अब ये एक और चीज है जो बहुत हार्ड हिटिंग रहने वाली है, और उसको मैं बीच में टैकल कर रहा हूँ, क्योंकि आई हैव बीन सेइंग दिस बिफोर
the whole lockdown thing started, that सबसे बड़ी मार जो खाने वाले हैं probably is going to be real estate commercial, because ये डेढ़ महीना जिन्होंने घर से काम किया है उन्होंने, मैंने भी ये realize किया है कि commercial real estate जितना बड़ा हम लोग लेते हैं उसकी आवश्यकता ही नहीं है. TCS ने ये मेल भेजी अपने सारे एम्प्लॉयज को, जिसको लेके नीति आयोग के अमिताभ कांत जी ने ट्वीट किया था कि वर्क फ्रॉम होम इज द न्यू नॉर्मल पोस्ट कोविड, 75% ऑफ 4.5 लाख टीसीएस एम्प्लॉयज टू परमानेंटली वर्क फ्रॉम होम बाय 25. ये बाय 25 से पहले हो जाएगा इनफैक्ट. तो अगर टीसीएस जैसी कंपनी ये समझ जाती है कि 75% उसका वर्कफोर्स जो है उसको ऑफिस की जरूरत ही नहीं है, तो आप इमेजिन कीजिए कि रियल एस्टेट का होने क्या वाला है, कमर्शियल रियल एस्टेट का. मैंने ये रियलाइज किया कि मेरा जो ऑफिस है विच कॉस्ट मी अबाउट 1 crore rupees टुडे, उसका इंटीरियर करके और सब करके अबाउट 1.5-2 crore का ऑफिस की प्रीमाइसेस है मेरी, उसका मेंटेनेंस, एयर कंडीशनिंग एटसेट्रा सब अलग. तो ये सीधा सीधा 1% के ब्याज से अगर मैं 75,000 rupees बचा सकता हूँ पर मंथ, तो 75,000 की तो मेरी डायरेक्ट कमाई है ना. और ऐसे लोगों के बड़े बड़े ऑफिस हैं, उनका मेंटेनेंस अलग है, तो मैं सिर्फ रेंटल इनकम की बात कर रहा हूँ. तो आई एम सेइंग दैट कमर्शियल रियल एस्टेट पीपल get into a habit, they say habit is formed in 21 days. We have been given double that time to form the habit. So, and also realize the benefits of it. So commercial real estate is one thing which is going to take a big hit as we move forward. This is my opinion. So this is what is happening out there. Pre-COVID, just 1% of the ₹80,000 crore grocery market of India was online. Ye Indian Express ki report hai ke 80,000 crore ka hamara Indian Express 23 tarikh ko jo aaya tha front page story thi hai. उसका 1% यूज टू बी ऑनलाइन प्री कोविड, ऐसा कहा जा रहा है. मैं इस फिगर को बहुत मुश्किल से हजम कर पा रहा हूँ. आई थिंक 50% तो नहीं है, बट डेफिनेटली कहीं ना कहीं आसपास होगा. तभी उन्होंने लिखा है कि पोस्ट कोविड इट कुड हैव जंप टू ऑलमोस्ट 50% अकॉर्डिंग टू सम एस्टिमेट्स. चलिए 50% नहीं भी हुआ, अगर वो 1% से 25% भी ऑनलाइन पे जंप कर गया है, आई एम श्योर दिस फिगर्स कम फ्रॉम मेट्रोज, बिकॉज छोटे शहरों में वो रिसर्च नहीं हुई है. वो जो अगले 10 साल में होना था वो एक कोविड ने कर दिया. तो ये इस प्रकार की चीजें हो रही हैं. जो बिग बास्केट के सीईओ, उनका कहना है वी आर वन ऑफ द फ्यू इंडस्ट्रीज दैट हैव गॉट मोर देन इनफ बिजनेस बट नॉट इनफ रिसोर्सेज, यानी हमारे पास जो बिजनेस आया है ऑनलाइन उसको हैंडल करने के लिए रिसोर्सेज नहीं है. अब सिचुएशन ये, पहले वो एडवर्टाइज कर करके दूसरे तरीके से फ्री दे के कंज्यूमर बिहेवियर चेंज करना चाह रहे थे, आज सिचुएशन ये है कि बिहेवियर अगले 10 साल में जो चेंज होना था वो एक झटके में हो गया. और क्या हो रहा है, यूट्यूब का कंजम्पशन, वट एवर कंटेंट वी यूज सी ऑन यूट्यूब हैज ग्रोन अबाउट इन ट्रिमेंडसली, और वो ज्यादा ग्रो हुआ है इन द वर्स्ट इंपैक्टेड कंट्रीज लाइक इन इटली विच वाज वर्स्ट इंपैक्टेड. वो मार्च के पीरियड में 20 times लोग यूट्यूब ज्यादा देख रहे हैं, क्योंकि आदमी को अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करना है. तो चारों तरफ नेगेटिव न्यूज है, हाउ डज ही डू दैट, ही गोज एंड डज दिस. Watch time is up 11 times in Germany on YouTube. Global daily uploads up in terms at study at home, for example. अगर ये मैं study तो देखूँ, तो ये upload जो लोग upload कर रहे हैं कि मैं घर में पढ़ रहा हूँ, 52% ज़्यादा है. Facebook says messaging Facebook पे is up 50%. So these are the kind of changes that are happening in Italy. One moment. In Italy. I have to move this time and again because, yeah. Time spent on FB is up 70% live. FB live ki baat kar rahe hain abhi. And 50% in group calling, 1000%. Just look at these numbers. These are unbelievable numbers. Is prakar ka incremental growth kabhi kisi ne imagine nahi kiya tha. Normally, it takes 5 to 10 years for this kind of a growth to happen. 95% of consumers are spending more time on in-home media consumption. Netflixes of the world have just exploded. आप लोग भी live stream कर रहे होंगे बहुत सारे programs. तो in-home media consumption tremendously बढ़ गया है, and it is likely to be 45% spending more times on messaging services. WhatsApp पे आप देखिए क्या हो रहा है. Why have Jio and Facebook come together today? Because of that. 45% spending more times on social media, Facebook, Instagram, ये सब अगले 10 साल का 20 दिन में हो गया. 74% of Gen Z wants social media to provide fact-checked COVID-19 content. मैं just quick numbers आपको बता रहा हूँ, एक just scale of change बताने के लिए.
because of coronavirus, 42% of US population has bought groceries online in March 2020 before the peak hit. Nearly double of 22%. Matlab, jo online growth humne 1% se hum keh rahe hain, 30%, 40% dekhi India mein, wo US mein jahan already penetrated tha, they have doubled before the crisis actually hit. So look at what is happening. And a shift from in payment terms also. ATM bhi jo log jate hain, unko contactless cards chahiye ab. They don't want their card to go into the machine, touch the machine, bringing it out. Aisa 50% cases mein ho gaya hai. So this is why behavior is changing. India mein bhi wo jaldi aa raha hai. Indian e-commerce market was expected to grow to 200 billion by 2026. Ye ek research agency ne predict kiya tha. But in the last 2 months, there is a clear indication that the e-commerce industry will hit 200 billion mark, maybe in just about 2 to 3 years now. Some of the key consumer behavior changes according to the survey by NRF is 9 in 10 consumers have changed their traditional shopping. 90% consumer bolte hain isko, jinhone apni habits kisi na kisi form mein change ki hai khareedne ki. More than 50% of consumers have ordered products online that they would normally purchase from the store. Ye alag, matlab main alag alag research agencies ka alag alag data de raha hu, they are converging and they are all telling you the same thing and they are telling you where you should be. Ye sirf data baat karne ke liye nahi hai, ye hame batane ke liye ki hum aage jaate going forward kya kare. Nearly 6 in 10 consumers say they are worried about going to the store due to the fear of being infected. हम लोग नॉर्मली जिसको हम स्पैम ईमेल्स कहते थे, कमर्शियल ईमेल्स कहते थे, उसका ओपन रेट यूज्ड टू बी इन द रीजन ऑफ 5%. टुडे दैट हैज गॉन टू 40%. जस्ट लुक एट दिस नंबर, जो 3 से 5% के बीच में हम लोग गुड ओपन रेट कहते हैं डिजिटल मार्केटिंग वाले, जिसको वो अब 40% हो चुका है ओपन रेट. CPM, कॉस्ट पर मिलियन, मतलब टू कॉस्ट टू रीच 1000 impressions, 1000 impression इज अ मिली, सो कॉस्ट पर मिली इज 50% नाउ. यानी $1.88 लगता था 1000 लोगों तो अपनी डिजिटल मैसेज दिखाने का, वो अब 80 पेंस लग रहा है. 80 मतलब 50% गिर चुका है. देयर इज बैड न्यूज ऑफ कोर्स, गूगल के एड सर्च एड क्लिक्स हैव डिक्रीज्ड बाय 7%. यानी जो गूगल में हम लोग जब आप कुछ सर्च करते हो तो ऊपर जो आता था एड्स, जो मैंने आपके उसमें भी बताया था, उसमें क्लिक करने की जो टेंडेंसी थी, दैट इज डाउन बाय 7%. 7% कम क्लिक्स मिल रहे हैं, बट क्लिक थ्रू रेशियोज आर अप 10%. And cost per click is down by 15% on them. That's a huge, and this is figures of March. Peak अभी April में हमने देखा ही नहीं. ये इससे बहुत ज़्यादा, इसके figures एक month lag में आते हैं. तो May हमें अभी ये नए figures आने शुरू होंगे. Kantar research करके एक बहुत famous है. उसके quickly we'll just take a look at what the numbers there are. 8% of people thought brands should stop advertising. Only 8%. That means 92% of the audience still believe that brands should continue to communicate. 78% consumers are believing that brand should help them in their daily lives. मतलब आप लोगों से हमसे अपेक्षा है consumers की कि उनकी daily life जो अभी trust है उसको किसी तरीके से हम help करें. 75% are saying brand should inform people of what they are doing. मतलब आप हमारे लिए क्या कर रहे हो, कैसे फेरबदल कर रहे हो चीजों में, चाहे वो हमारे तक delivery की बात हो या packaging में change की बात हो, उसको disinfect करने की बात हो, किसी भी प्रकार से आप change कर रहे हो, तो 75% of them want to know. हम लोग change कर रहे हैं और उनको बता नहीं रहे हैं तो हम लोग एक गुनाह कर रहे हैं एक तरीके से. 74% thinking companies should not exploit the situation, which is very natural. High level of agreement that brand should use a reassuring tone, offer a positive perspective to communicate brand values. 50% think companies should talk about their own brand in a carefree and light way. मतलब उनको कोई आपत्ति नहीं है कि आप थोड़ा हल्के फुल्के लहजे में बात करेंगे, तो इतना हमेशा सीरियस, क्योंकि एक सीरियस सिचुएशन में हमें, तो आपकी टोन भी सीरियस हो, ये कंज्यूमर समझता है, मैच्योर है इतना, और वो नहीं चाहता है ऐसा. जस्ट 41% थिंक ब्रांड शुड अवॉइड ह्यूमरस टोन्स. मतलब एक छोटा सा परसेंट चाहता है कि आप मजाक ना करें, मजाक में और लाइट टोन में फर्क है. ओनली 30% वॉन्ट टू सी ब्रांड्स ऑफरिंग डिस्काउंट्स प्रमोशंस, एंड 90% वॉन्ट टू सी देम सेटिंग अप कॉल सेंटर्स टू हेल्प विद कस्टमर क्वेरीज. दिस सजेस्ट कंज्यूमर्स अंडरस्टैंड द डिफिकल्ट पोजीशंस मेनी कस्टमर्स फाइंड. देखिए एक सिंपल चीज है कि कंज्यूमर भी आप और मेरे जैसा ही इंसान है, वो जानता है कि मैं तकलीफ में हूँ तो जो कंपनियां चलाते हैं वो भी तकलीफ में है. वो इतना समझते हैं, रिसर्च बता रही है, इसलिए वो ये नहीं चाहते हैं कि आप चीजें उनको सामान फ्री में देना शुरू कर दे पर, या डिस्काउंट बहुत हैवी देना शुरू कर दे पर, वो ये जरूर जानते हैं कि आप कुछ कर सकते हो एक्स्ट्रा, और उतनी ही उनकी अपेक्षा है, वो आपसे बहुत ज्यादा फ्री या डिस्काउंट की अपेक्षा नहीं रख रहे.
नाउ वही कंपनी जिनकी मैंने बात की कैंटर, उनके सीईओ कहते हैं ब्रांड हेल्थ बिकम्स वल्नरेबल, मतलब ब्रांड हेल्थ एक तरीके से नाजुक हो जाती है, तकलीफ में आने की उसकी प्रोपेंसिटी बढ़ जाती है व्हेन कंपनी स्टॉप एडवर्टाइजिंग. तो जो कम्युनिकेशन बंद कर देते हैं उनकी ब्रांड हेल्थ तकलीफ में आ सकती है. इफ दे डू दिस फॉर लॉन्गर देन सिक्स मंथ्स इट डिस्ट्रॉयज बोथ शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म हेल्थ. मतलब छह महीने से ज्यादा अगर आपने अपने कम्युनिकेशन को बंद रखा कस्टमर के साथ, जरूरी नहीं है एडवर्टाइजिंग के जरिए, कोई भी जरिए से, तो आप लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म अपने ब्रांड की हेल्थ आज तकलीफ में डाल रहे हैं. एज सिंपल एज दैट. ये कुछ चीजें हो रही है. देखिए लंदन में उन्होंने रेस्टोरेंट्स चालू रखे तो किस प्रकार से ग्लास के शेल्व्स उन्होंने बना लिए हैं फ्लेक्सिबल, जो दोनों तरफ से साइड से भी कवर करते हैं और सामने. तो एक नए नए कस्टमर इनोवेशन भी चाह रहा है. तो ऐसे बैठ के जो है काम डेटिंग हो रही है वहां पे. तो ये लंदन के कोई रेस्टोरेंट की तस्वीर है. इंटरनेट ट्रैफिक इज इन मार्च इटसेल्फ वाज अप 20% एंड टाइम ऑन सोशल मीडिया वाज अप 30% व्हिच हैज पीक्ड इवन मोर टुडे बिकॉज ये हमको हर जगह पता चल रहा है कि बैंडविड्थ ज्यादा यूज हो रही है और कंपनीज वरिड है उस बारे में भी कि पूरी बैंडविड्थ को कैसे कर पाएंगे. मैकिन्सी की स्टडी बताती है कि कस्टमर जब ऐसे टाइम पे मार्केटिंग बजट्स कम करता है जो कस्टमर वो नुकसान पाता है, और जो खर्चे दूसरे कम करता है लेकिन मार्केटिंग में फोकस करता है वो लॉन्ग टर्म में ज्यादा बेनिफिट करता है. और इसके और भी रिसर्च हमारे पास है, एग्जांपल्स आते हैं जो हमको हिस्ट्री में से, कि 1920 में जब ऐसा ही हुआ था ड्यूरिंग द ग्रेट डिप्रेशन देयर वाज कट बैक सिग्निफिकेंटली एडवर्टाइजिंग बजट्स एंड राइवल केलॉग्स डबल्ड इट्स एडवर्टाइजिंग स्पेंड. Kellogg's profit grew by 30% and the company became the category leader. Even today, it is the category leader. मतलब ready to eat जो वहाँ पे सुबह breakfast में जो cereals खाते हैं, उसमें Kellogg's पीछे था उस समय. Kellogg's leader नहीं था, लेकिन उसने इस period में अपने advertising spends, of course you have to have liquidity and deep pockets for this, अपनी advertising double कर दी उसने इस period में, क्योंकि बाकी competitor कर ही नहीं पा रहे थे. तो आज तक वो market leader है, and this is 1920. यानी उस समय जो invest किया, आज 80 साल बाद भी वो उसका बेनिफिट भोग रहा है. क्विक सर्विस रेस्टोरेंट्स का एग्जांपल है, जैसे मैकडॉनल्ड्स ने लास्ट 1991 का जो रिसेशन हुआ था उसमें अपनी मार्केटिंग बजट्स कम कर दी थी, जबकि पिज्जा हट और टैको बेल ने बढ़ा दी थी. तो पिज्जा हट ने 61% इंक्रीज देखा सेल्स में, टैको बेल ने 40% इंक्रीज देखा, और मैकडॉनल्ड्स जिसको हम मार्केटिंग की एक तरीके से कक्षा कहते हैं, तो उनकी बजट कम करने की वजह से उनकी सेल्स 28% डिक्लाइन भी हुई. सारी चीजें इस संदर्भ में है कि हमारी लिक्विडिटी पोजीशन क्या है, और ये रिसर्च सारी बताती है कि हमारा अगर हमारे पास अफोर्ड कर सकते हैं हम, तो मार्केटिंग अगर कुछ हम चालू रखते हैं तो डेफिनेटली उसके बेनिफिट्स आउट ऑफ प्रोपोर्शन मिलते हैं. और एक बहुत अच्छा कोट है जो वॉलमार्ट के सीईओ ने कहा, सैम वाल्टन ने उस समय कहा था कि व्हाट डू यू थिंक अबाउट अ रिसेशन. ही रिस्पॉन्डेड, किसी ने उनसे पूछा कि व्हाट डू यू थिंक अबाउट अ रिसेशन, ही सेड I thought about it and decided not to participate in. क्या सुंदर कहा उन्होंने कि हाँ मैं रिसेशन के बारे में मैंने सुना है और सोचा है, पर मैंने सोचा है उसमें मैं पार्टिसिपेट नहीं करूंगा, मैं ये बात नहीं करूंगा, मैं अपना काम करते रहूँ. This is the attitude that you should have during these times. And it is very simple that it is the situation जो भी है वो survival of the fittest की है. Only the species that is ready to adapt is going to survive and thrive. And this is what we need to look at. Again, this is the time when the worst thing that you can do is chup-chap apne ghar mein baith jao, kuch bhi mat karo, go dark. Matlab go dark ka matlab hai communication band kar do totally. Ye puri research ye batati hai ki is period, alag alag tarike ki research batau, ye McGraw Hill ki research study hai, pehle usse maine McKinsey ki batai, uske baad maine PwC ki thi shayad wo, to ye McGraw ki hai ki jinhone bhi is period mein kuch out of the box activity zyada ki, उनको बेनिफिट हुआ लॉन्ग टर्म में, और आज तक हो रहा है वो बेनिफिट. सो दीज आर द टाइम्स व्हेन यू शुड नॉट गो डार्क. यू शुड बी, मैं उसको बोलूंगा आगे अपने टिप्स में, यू शुड गो मोर विजिबल ड्यूरिंग दिस टाइम. हाउ यू, उनके पास उस समय सोशल मीडिया नहीं था, सो दे हैड टू पे टू बी विजिबल. या तो उनको होर्डिंग लगानी पड़ती थी रिसेशन में, क्योंकि उस समय लॉकडाउन नहीं था, या तो उनको न्यूज़पेपर में या टेलीविजन पे या कुछ और तरीके से खर्चा करना पड़ता था अगर उनको विजिबल रहना था. हमारे पास आज सोशल मीडिया, डिजिटल मार्केटिंग, व्हाट्सएप, इतनी सारी चीजें हैं, तो दैट मीन्स वी कैन इवन एट जीरो कॉस्ट और मिनिमल कॉस्ट वी कैन अफोर्ड टू बी विजिबल. और चर्चिल का वो कोट हमेशा याद रहता है कि नेवर वेस्ट अ गुड क्राइसिस. बहुत सारे एग्जाम्पल्स, देखिए हमारे पास समय सीमित है, ओनली वन आवर वी हैव गॉट, ऑफ व्हिच आई थिंक आई हैव स्पेंट अबाउट हाफ एन आवर.
कि क्राइसिस में जो स्टार्टअप्स डेवलप हुए वो दे वेंट ऑन टू बी वेरी वेरी सक्सेसफुल कंपनीज, ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। और इसलिए विंस्टन चर्चिल ने कहा था, और ये कोट और भी जगह कई जगह एट्रीब्यूट किया जाता है दूसरों को भी, एक और स्टडी को भी एट्रीब्यूट किया जाता है जो अगेन 1991 के रिसेशन को, उसका टाइटल ही ये था कि अगर कोई क्राइसिस आई है तो उसको अपॉर्चुनिटी की तरह देखो, डोंट वेस्ट अ गुड क्राइसिस, लुक एट इट एज एन अपॉर्चुनिटी। सो लेट्स गेट टू वर्क नाउ, हमने देख लिया मैक्रो लेवल पे क्या क्या हो रहा है, लेट्स क्रिएट अ न्यू प्लेबुक। न्यू प्लेबुक का मतलब एक नए तरीके से काम करने का, एक नए तरीके से एक नया मैनुअल हम इन्वेंट करें जिसमें हम आगे कैसे बढ़ना है और इस क्राइसिस को अपॉर्चुनिटी में कैसे कन्वर्ट करना है, इस चीज को हम देख सकें। सो व्हाट डज द न्यू प्लेबुक इन्वॉल्व, कुछ प्रश्न हमको अपने आप से पूछने, एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है। तो पहले मैं प्रश्नों से एक तरीके से आगे जो कहने वाला हूँ उसको समराइज कर दूंगा। तो प्रश्न ये, अगर आपको मिल गए तो आपको इसके आंसर्स खुद ढूंढने। मैंने जैसे कहा था हमारे सबके आंसर्स अलग होंगे। तो पहला प्रश्न है, हाउ कैन आई रिड्यूस कस्टमर वेट टाइम्स एंड मैनेज कस्टमर फ्रस्ट्रेशन। अभी जो दौर आने वाला है उसमें बहुत सारी चीजें नहीं हो पाएंगी, जैसे ऑफिस भी खुलेंगे तो देयर विल बी ओनली 33% स्टाफ अलाउड विद इन द ऑफिस। ई कॉम में अभी तक आपको नॉन एसेंशियल की डिलीवरीज अलाउड नहीं है। तो ऐसे समय में मैं देखिये सब कुछ रिलेट करेगा जिसको हम कहते हैं कस्टमर एक्सपीरियंस से। तो हम उनका कस्टमर एक्सपीरियंस कैसे एनहेंस कर सकते हैं, इसको हमको एड्रेस करना है। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है, बिकॉज कस्टमर्स एज इट इज बहुत फ्रस्ट्रेटेड है। हाउ टू डिफ्लेक्ट और रीडिस्ट्रीब्यूट कॉन्टैक्ट वॉल्यूम्स टू क्रिएट एवरेज वेट टाइम्स। जैसे कई कंपनी में भी, फॉर एग्जाम्पल कमलेश की कंपनी में शायद ऑर्डर्स बहुत ज्यादा होंगे, पाइल अप करेंगे, उसको कैसे रीडिस्ट्रीब्यूट इंटरनली हम कर पाएंगे टू बी एबल टू बी एग्जीक्यूटेड। क्या कोई नए पैटर्न्स हम डिस्ट्रीब्यूशन लॉजिस्टिक्स और उसके इवॉल्व कर पाएंगे विद इन द कंपनी हैंडलिंग के लिए, जो हमको उस पर ज्यादा अच्छा कंट्रोल देंगे ताकि एवरेज वेट टाइम कम हो जाए। ये आगे चल के रेस्टोरेंट्स में भी बात होगी, ये आगे चल के और भी जगहों पे बात होगी। व्हाट कैन आई क्विकली ऑटोमेट। हम लोग क्योंकि इंडिया में हैं और हमारे लिए हमेशा लेबर सस्ता रहा है, तो हम रादर देन ऑटोमेटिंग, पर अब जो दौर आया है उसमें हमको पता चल रहा है जो ऑटोमेट कर पाएगा वो ज्यादा अच्छे से प्रॉब्लम्स को एड्रेस कर पाएगा। हाउ शुड आई एनहेंस माई डिजिटल चैनल्स। क्या क्या चीजें डिजिटाइज हो सकती हैं मेरे बिजनेस में, क्या क्या प्रोसेसेस हैं जो रेपिटेटिव हैं जिनको डिजिटली ज्यादा अच्छे से मैनेज किया जा सकता है। क्या मैं क्लाउड कंप्यूटिंग करके अकाउंटिंग और ऑर्डर फुलफिलिंग वहां से कर दूं ताकि घर पे बैठ के भी मोबाइल से वो ऑर्डर आ जाए, अकाउंटिंग हो जाए, बिल बन जाए, डिलीवर हो जाए, ऑफिस आने की जरूरत ही ना पड़े। सो इट इज नॉट जस्ट अबाउट मार्केटिंग, क्या क्या चीजों को डिजिटाइज किया जा सकता है। हाउ डू आई मैनेज माई वर्क फोर्स, फिजिकल वर्क लोकेशंस आर नो लॉन्गर वायबल। देखिए मैंने जैसे कहा दिस माइट हैपन इन वेव्स, there might be other things that will happen. So can I not plan from today that if my workforce, the entire workforce is never going to be there in the same place, can I distribute it? Can I handle it better? How can I offer the same level of customer support and workforce productivity when agents work from home? Work from home ek naya normal rehne wala hai for many, many years to come and maybe better. To isme customer support suffer na ho. In fact, customer support better kaise ho sake, ispe mujhe dimag lagana hai. Can I focus there? How can I extend access to the necessary tools and secure networks for remote workers? Simple. So these are the questions we will need to ask ourselves. How can I maintain trust of both my workforce and my customers? Workforce should not feel ki mujhe exploit kiya ja raha hai. Between us, agar wo ghar se operate kar raha hai, to usko bandwidth dena hamara problem hai, to uska internet ka cost, maybe usko ek acha laptop dena hamara problem hai, maybe aisi kai sari cheezon se equip karna usko hamari responsibility hai. Maybe उसको ये लगता है कि अगर मैं कमरे को ऑफिस के समान यूज कर रहा हूँ और एयर कंडीशनिंग चालू है तो मुझे कोई अलाउंस मिल सकता है क्या? We need to work on all of these things. So I'm not saying there are ready-made solutions to everything. So maybe he's saving on fuel. So because he doesn't have to commute every day. So that can be deployed in some. So ये हमको बैठ के इसका मॉडल क्रिएट करना होगा जिसमें वर्कफोर्स भी खुश रहे कि उसको एक्सप्लॉइट नहीं किया जा रहा है, क्योंकि आप अगर पैसे बचा रहे हो ऑफिस नहीं चला के तो कहीं ना कहीं उसको भी उसका बेनिफिट मिलना चाहिए, और कस्टमर को उसका नुकसान ना भरना पड़े वो भी हमें देखना पड़ेगा। ये बैलेंस करना हमारा काम है। इट इज द न्यू प्लेबुक में सबसे वन ऑफ द इम्पोर्टेंट थिंग्स इज हमारा ह्यूमेन साइड, हमारा इंसानियत सामने आए, तो वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा। क्योंकि जैसे मैंने कहा बहुत समय तक इसके इसकी खामियां जो खमीज खासियां इसकी इसकी प्रॉब्लम हमारे सामने आने वाली है।
तो हम कैसे अपना ह्यूमन साइड ज्यादा दिखा सकें, कैसे हम ज्यादा केयर ले पाएं, कैसे हम ज्यादा उसके साथ एम्पथाइज कर पाएं हमारे कस्टमर के साथ, पोटेंशियल कस्टमर के साथ, टारगेट ऑडियंस के साथ, ये हमें सोचना होगा, क्योंकि वो तकलीफ में है, दुनिया तकलीफ में है। हमें हार्डकोर बिजनेसमैन बन के काम नहीं करना है, हमें एक इंसान बन के भी काम करना है। आई एम नॉट सेइंग एट अ लॉस, बट दैट हैज टू कम अपफ्रंट। केयरिंग इज द न्यू सेलिंग, ये मेरा, ये सब स्लोगन जो है वो मेरे बनाए हुए हैं कि केयरिंग विल बिकम द न्यू सेलिंग। If a consumer feels that you are out there to just sell him and you pick up the phone or your message is only selling him, he is going to get put off and he is going to probably block you and not even look at your messages. But if he feels, and therefore selling will have to take a more subtler form, wo har ek ke business mein kaise hoga wo usko decide karna hai. So caring should be the upfront and then subtly selling should happen. Your caring will automatically or should automatically become your selling. ये एक नया नॉर्मल रहने वाला है। We will all have to go through our expenses with a fine tooth comb। जैसे हम बचपन में, आज तो खैर पता नहीं होता ही नहीं होता, हम लोग अपने बचपन को याद करते हैं तो एक पतली कंघी आती थी जिससे जब जुएं पड़ जाती थी घर में तो निकालने के लिए वो चलाई जाती थी और एक एक को निकाल के फेंका जाता था अलग। तो वो दौर वापस आ गया है कि हम एक फाइन टूथ कॉम्ब को लेके अपने बिजनेस के थ्रू लेके जाएं और एक एक छोटा छोटा एक्सपेंस को रिव्यू करें कि इसकी आवश्यकता है या नहीं है। देखिए, कैश इज गोइंग टू बी द किंग, व्हाटएवर यू सेव टुडे इज गोइंग टू सेव योर बिजनेस। सो ईच अननेसेसरी एक्सपेंस विल हैव टू बी नॉक्ड ऑफ। अगर उसकी जरूरत नहीं है आज बिजनेस में, या उसके निकाल देने से कोई मेजर असर नहीं पड़ने वाला, छोटा सा ही इनकन्वीनियंस होने वाला है, निकाल देना जरूरी है। फिर ऐड कभी भी किया जा सकता है वो। तो अगर आज मैं कुछ सब्सक्रिप्शन लेना हूँ अखबारों के और मुझे लगता है कि इसके बिना मेरी जिंदगी अच्छे से चल सकती है, उसको मैं बंद कर सकता हूँ मेरे ऑफिस में मैनुअल्स वगैरह के, आई कैन डू दैट। We will have to review each and every single chote se chota expense head. Okay, but as I said, ye maine pehli slide mein aapko McGraw-Hill ki bataya ke jo expenses humko hain wo expenses dekhne hain. Marketing is not an expense, marketing is an investment. So usko ye humko ek naye nazariye se dekhna padega ke investment kya hai future ke liye aur zinda rehne ke liye, aur expense kya hai. Apne nazariye se humko apne naye future ke hisab se usko define bhi karna padega. So don't eliminate your investment, which will be going to be critical to your survival tomorrow. This differentiation has also got to be made sensibly. Focus on collections and cash flow. पहले शायद हम ज़्यादा deal दे सकते थे। मेरा मानना personally ये है कि the worst is yet to come in terms of business, in terms of economy. अभी तक हम घर में बैठे हैं, secure हैं एक तरीके से, तो we don't know कि उसका dominoes effect क्या आने वाला है। एक दूसरे को पेमेंट नहीं दे पाएगा, दूसरा तीसरे को नहीं दे पाएगा, पेमेंट जाम होने लगेंगी, हम बैंक को नहीं रीपे कर पाएंगे, बैंक के हमारी लिमिट्स कैंसिल होंगी, बैंक में बहुत सारी पेमेंट्स नहीं आने वाली है, जैसे जो ओला उबर चलाने वाले थे बंबई के, कितने लाख मैंने नंबर पढ़ा था, वो सारे गाँव चले गए हैं, जा रहे हैं, गए हैं, दे विल प्रॉब्ली री गिव देयर व्हीकल्स इन रीपोजिशन। सो बैंक NBFCs जब डिफॉल्ट करेंगी, उसका डोमिनो इफेक्ट इकोनॉमी पे अभी आने वाला है, अभी तक आया नहीं है। तो इसके लिए हमको तैयार होना पड़ेगा, हमारे कैश फ्लोज और कलेक्शंस की हमको आज तैयारी करनी है कि किस किस से कितना कितना कब कब लेना है, लेने की स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। इनफैक्ट कुछ समय तक अगर मार्केटिंग को थोड़ा सा समय कम दिया और इस पे वक्त ज्यादा दिया, जाके बैठ के पेमेंट निकालना पड़ा तो निकालना पड़ेगा। दिस इज गोइंग टू बी इम्पॉर्टेंट इन द कमिंग फ्यू मंथ्स, दिस इज गोइंग टू बी मोस्ट क्रिटिकल इन द कमिंग फ्यू मंथ्स। इट इज टाइम टू रिविजिट आवर ओन ब्रांड। जो जो चीजें हम अपने ब्रांड बिल्डिंग के लिए आज तक नहीं कर पाए, इसके ऊपर मैं पूरा सेशन वैसे आपका ले चुका हूँ, इसलिए आई डोंट नीड टू टॉक टू मच, बट यस, बिकॉज दिस इज ऑलवेज बीन, जो चीज हम अवॉइड कर सकते हैं, अर्जेंसी नहीं बनती है वो हम अवॉइड करते चले जाते हैं, और अगर हम वो चीज के लिए, हमारे पास कल तक समय नहीं था तो आज हमारे पास उसके लिए समय है, लेट्स फोकस ऑन दैट। इनफैक्ट मैंने एग्जाम्पल देता हूँ अभी कि लास्ट मंथ एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, करीब 5 लाख रुपए का रीब्रांडिंग का प्रोजेक्ट हमने हैंडल किया फॉर अ क्लाइंट इन देहरादून, जिसको रुका हुआ था, उस कर नहीं पा रहा था, अब कहता है अब मेरे पास समय है, लेट मी आई हैड टू डू इट ऑल द टाइम, बिकॉज मेरा ये मैंने जो भी किया था आज से 15-20 साल पहले उन्होंने ब्रांड बिल्ड किया था, वो उसको मुझे पूरा रिफ्रेश करना था, तो वी डिड एवरीथिंग फ्रॉम स्क्रैच, राइट फ्रॉम राइटिंग हिज मिशन विजन स्टेटमेंट टू रीलुक रीफिल मेकिंग द होल मैनुअल ऑफ अबाउट 200 pages फॉर हिम, कि वो ब्रांड कैसे यूज होगा, कौन से कॉन्टेक्स्ट में, कब, क्या क्या क्या। तो वो पूरा लास्ट मंथ हमने वो एक्सरसाइज की और अभी कुछ दिन पहले, 2-3 दिन पहले उसको फाइनल पूरे उसके ब्रांड के असेट्स, डिजिटल असेट्स और उसके ब्रांड मैनुअल
हमने सबमिट की है। तो ये समय है, अगर आपके पास समय पहले नहीं था, अब बहुत समय रहेगा सबके पास, किसी के पास कोई एक्सक्यूज नहीं कि समय नहीं रहने वाला। रिविजिट एंड लुक एट, बिकॉज समय बदल गया है तो आपको ब्रांड को चेंज करने के लिए क्या क्या करना है वो विजिट योर वेबसाइट्स, डू ऑल दैट नाउ। फोकस जो करना है हमें, जो हम लोग सब मार्केटिंग फनल को जानते हैं कि पहले लोग आपके ब्रांड के बारे में अवेयर होते हैं, फिर आप कुछ कम्युनिकेशन करते हो, कुछ करते हो जिससे आपके ब्रांड में कुछ उनका इंटरेस्ट आता है, फिर वो उसको कंसिडर करने लगते हैं जो ब्रांड वो खरीदते हैं कंज्यूम करते हैं उसमें, फिर उनका इंटेंशन बनता है कि हाँ अगली बार ये ट्राई करूंगा, इवेल्युएशन करते हैं और फाइनल बिहेवियर स्टेप होता है कि परचेज करते हैं। तो अब जो समय चल रहा है उसमें आपका फोकस जो है वो ऊपर की दो लेयर्स पे होना चाहिए कि कैसे आप ज्यादा लोगों को अब अवेयर कर सको। क्यों ये मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आपका अगर आप सिर्फ डिजिटल भी देखोगे या कल को प्रिंट मीडिया भी देखोगे या होर्डिंग्स भी देखोगे, सबके रेट्स क्रैश हो चुके हैं। तो ये समय है, अगर आपके पास कुछ लिक्विडिटी है या होने की संभावना है, यूज देम टू बिल्ड मोर अवेयरनेस। क्योंकि दो तीन कारण है इसके, एक आपका कॉम्पिटिशन नहीं कर रहा है तो कम पैसे में, हम कहते हैं शेयर ऑफ वॉइस, कि एक कमरे में सब आवाज कर रहे हैं तो मैं अगर अपनी आवाज सुनाना चाहता हूँ, सबकी आवाज से ऊंची आवाज मेरी होगी तब सुनाई आएगी। अभी कम लोग आवाज कर रहे हैं एक मार्केट प्लेस में, तो छोटी सी आवाज में भी आपकी आवाज सुनाई दे जाएगी। तो अवेयरनेस बिल्ड करने का सबसे अच्छा समय अभी है, इंटरेस्ट बिल्ड करने का सबसे समय अच्छा अभी है। शेयर ऑफ वॉइस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू शेयर ऑफ माइंड, कि मैं अगर कोई चीज का नाम, कोई कैटेगरी का नाम लेता हूँ तो आपके नाम कौन सा ब्रांड नाम में आएगा, ध्यान में आएगा, तो वो शेयर ऑफ माइंड हो गया। ओके, और शेयर ऑफ माइंड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू शेयर ऑफ मार्केट। तो जिसका नाम ज्यादा जहन में आता है, अगर मैं साबुन बोलता हूँ और लक्स सबसे पहले दिमाग में लोगों के सबसे ज्यादा आता है, तो लक्स का शेयर ऑफ मार्केट भी इक्वली हायर होगा, ये निश्चित बात है। तो ये समय है शेयर ऑफ माइंड बढ़ाने का बाय इंश्योरिंग दैट यू आर विजिबल एट अ वेरी वेरी लो कॉस्ट। ये समय है देने का, मांगने से पहले गिव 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 एंड देन गिव सम मोर, मीनिंग जो चीजें आपको ज्यादा कॉस्ट नहीं करती है, मैं आपका प्रोडक्ट फ्री दे दो ये नहीं बोल रहा, पर जो चीजें आपको ज्यादा कॉस्ट नहीं करती है वो दे सकते हैं अभी आप। जैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, मैं अपने एग्जांपल पे से बताता हूँ कि हम लोग फॉर एग्जांपल आप अपने वेबसाइट पे और नॉट वेबसाइट पे फेसबुक वगैरह पे फ्री डिजिटल एसेट्स का ऑडिट करके दे रहे हैं। मतलब आपका अगर फेसबुक पेज है, आपकी वेबसाइट है, तो कितनी अच्छी है ये ऑडिटिंग होती है इसकी। नॉर्मली पूरे डिजिटल एसेट्स का ऑडिट करने के लिए वुड चार्ज अबाउट 5-10,000 रुपीज डिपेंडिंग ऑन कितने एसेट्स हैं वगैरह। अभी वो बेसिक ऑडिट हम लोग फ्री करके दे रहे हैं, ये हम लोग कैंपेन चला रहे हैं, हमको कॉस्ट क्या करता है, सम टाइम ऑफ माय डिजिटल पर्सन। सो बट कस्टमर को ये चीज समझ में आती है कि उसकी वेबसाइट आज कहाँ है और कितनी बेहतर हो सकती है, कहाँ का उसमें क्या क्या खामियां हैं। सो दिस इज और वी आर गिविंग अवे, इट इज नॉट कॉस्टिंग अस टू मच। सो दिस इज वन। दूसरा इज वी आर मेकिंग सम डिजाइन, वी डिसाइड टू डू इट एवरी वेडनेसडे एंड पुट अप अ डिजाइन फॉर फ्री, एंड वी हैव प्लेस्ड आवर लोगो ऑन द लेफ्ट हैंड साइड एंड ऑन द राइट हैंड साइड वी सेड योर लोगो हियर। तो आप अपना लोगो भेजिए, हम डाल के आपको ये डिजाइन फ्री देंगे, हमारा नाम उसमें नहीं रहेगा, आप अपने डिजाइन की तरह फ्री यूज कर सकते हो आप इसको। तो वी आर ऑफरिंग दिस सर्विस, ये हमारे लिए ठीक है, थोड़ा सा कॉस्ट आती है इन टर्म्स ऑफ टाइम, बट वी आर एबल टू डू दिस। तो ये गिव करने का, ये जब आप इस पीरियड में कस्टमर को चीजें देंगे तो वो कल आपको याद रखेगा, वो आपको लॉयल रहेगा, एंड ही विल बी इज मोर लाइकली टू बी predisposed to using you as your vendor. Business housekeeping करने का सबसे अच्छा समय है। जो जो चीजें आज तक आप नहीं कर पाए, जैसे वेबसाइट को ठीक करना है, हमारी वेबसाइट को हम लोग 12 साल से ठीक नहीं कर पाए क्योंकि हमारे पास समय नहीं रहता था कभी, अब हम ठीक कर रहे हैं क्योंकि उसमें हमारी वेबसाइट जब बनी थी तब हम सिर्फ एडवर्टाइजिंग एजेंसी थे, अभी डिजिटल आने का था, अब हम डिजिटल एजेंसी है प्राइमरीली, तो डिजिटल का उसमें पेज ही नहीं है, अब हम बना के डाल रहे हैं। तो ऐसी चीजें जो बहुत समय से पेंडिंग थी, अपने लोगों की ट्रेनिंग है तो ट्रेनिंग, अभी मेरे को एक स्पेसवुड ने बोला है कि उनके लोगों की ट्रेनिंग ऑनलाइन बहुत सारी करवानी है, क्योंकि घर पे खाली बैठे हैं लॉकडाउन में, लेट्स डू दैट। सो आई एम डूइंग अ सेशन प्रॉब्ली अ वीक विद देम, द नेक्स्ट सेशन इज प्रॉब्ली ऑन हाउ टू क्रिएट गुड ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशंस। सो दैट्स अ पेड एक्टिविटी, यस, बट द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इट दैट यू कैन यूज दिस टाइम टू ट्रेन योर पीपल, यू कैन योरसेल्फ डू इट, जो कभी नहीं आप समय देते थे या किसी और को बोल सकते हो करने के लिए। वर्क ऑन योर रिलेशनशिप्स, ये समय है, मैंने बार बार कह रहा हूँ कि रिलेशनशिप बिल्ड करने के लिए, जो पुरानी रिलेशनशिप है उनको स्ट्रेंथन करने के लिए। इसमें आप ऐसी चीज मत भेजिए जो बहुत टिपिकल ऐसा लगता है मास प्रोड्यूस्ड है और फॉरवर्ड आई है, उसपे उससे कोई रिलेशनशिप नहीं बनती। कुछ यूनिक, कुछ कस्टम डिजाइन, जैसे मैंने बीच में एक काम किया कि मेरे पास ई बुक्स बहुत सारी पढ़ी है कि मैं पढ़ता बहुत हूँ, तो मैंने अपने सारे फ्रेंड्स को ई बुक भेजी है कि भाई ये समय है, आपके पास समय ज्यादा होगा, घर पे हैं आप, और अगर पढ़ना है तो ये अच्छी किताब है,
I offered them a free ebook, फिर कुछ और ऐसा, तो ऐसे कुछ original, और हर एक को original message लिख के भेजा मैंने, ऐसा कोई custom, sorry, mass produced एक forward नहीं भेज दिया, तो you have to think out of the box and do something which helps you build your relationship with people. Flipkart का मैं आपको example देता हूँ, so Flipkart ने क्या किया, ये मेरे को आज ही emailer में आया है, now Flipkart is into selling things, right? अभी वो online selling नहीं कर सकते, according to the law currently. So what are they doing? Ye email bheja ki your daily dose of inspiration, trends, tips and tutorials on fashion, beauty, home, fitness and gadgets only on Flipkart. Ye dekhiye, ye aisa chal raha. To ye emailer aaya mujhe ke Flipkart ne to saman bechna chahta hai, but now they can't sell. So they either could have gone dark, matlab shant ho gaye hote, kuch bhi nahi karte, but they are doing something better ki aapko free trends, tips, tutorials de rahe hain wo taki aap बार बार ऐप पे फिर भी आते रहो, देखते रहो, आपकी आदत बनी रहे, आप दूसरे ऐप पे ना जाने लग जाओ. ये कहने का मतलब है कि आपकी आदत मेरे ऐप पे आने की बनी रहे, इसीलिए मैं आपको कुछ चीजें फ्री दे, उनको कुछ कॉस्ट किया हो, उनके पास टीम है ऑलरेडी डिजिटल की, दे वुड हैव गॉट दिस डन, बट द पॉइंट इज द आइडिया. ये आइडिया उनको आया और ये उन्होंने किया. सो यही समय है हमें भी सोच सोच के अलग चीजें करने का. इट इज टाइम टू मेंटेन अ पॉजिटिव एंड इंस्पायरिंग ब्रांड. टू चारों तरफ नेगेटिव चीजें चल रही हैं, क्या आपका ब्रांड कुछ पॉजिटिव कर सकता है? आपकी ब्रांड टोन जिसको हम बोलते हैं, कहने का लहजा जो होता है, वो पॉजिटिव रहे, वो नेगेटिव ना रहे, आप उनको इंस्पायर करो अलग अलग तरीके से, पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट करो अपने ब्रांड के अराउंड. ये कोई भी कर सकता है और ये फ्री में कर सकते हैं आप. सर्विस इज द न्यू सेल्स. ये मेरा एक मतलब ऑल कॉइंड बाय मी बिकॉज मुझे अच्छा लगता है ऐसा कुछ कुछ. तो सर्विस इज द न्यू सेल्स. आप बेचते थे, अब आप सर्विस इतनी एग्जाम्पलरी कर दो कि वो आपकी सेल्स में हेल्प करेगा, कल वो आपका रेफरल पॉइंट बन जाएगा, लोग तारीफ करेंगे. अभी ऐसे समय लोग बोलते हैं कि भाई मेरे पास सर्विस देने वाला नहीं है. मेरे घर का एग्जांपल दे रहा हूँ. अभी आके एक बंदा गया जिसने मेरे यहाँ के ओवन में कुछ प्रॉब्लम थी, घर में आजकल ब्रेड्स और केक्स बहुत बन रहे हैं, वो ठीक की. ही इज अ गाय बाय हिमसेल्फ. ही कुड हैव रिफ्यूज्ड कि अभी नहीं कर सकता मैं, पर उसने इस समय आके, आज से 10 दिन पहले हमारे वॉशिंग मशीन में कुछ इशू था, वो ठीक किया. आज आके ओवन में कुछ इशू था, वो ठीक किया. Do you think if I need to buy something, I will not buy from this guy and go to some other place? No, because जो आज की दौर में सर्विस की सबसे ज्यादा जरूरत है. क्योंकि कल अच्छे दिनों में तो मैं 4 लोगों को बुला सकता था, आज मेरे पास चॉइसेस कम है, और आज जो सर्विस दे देगा वो मेरे साथ जुड़ जाएगा, मेरे दिल से जुड़ जाएगा, मेरी जिंदगी से जुड़ जाएगा. तो सर्विस इज द न्यू सेल्स. यू एग्जिस्ट बिकॉज यू आर ऑनलाइन टुडे. बिकॉज सब बंद हो गया था कुछ दिनों के लिए, अखबार भी बंद हो गए थे, लेकिन ऑनलाइन जो थे वो चल रहे थे. मैं आपको आई एम सॉरी बार बार अपना एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि मुझे जानता हूँ कि हमारा ये पीरियड वन ऑफ द मोस्ट बिजी पीरियड गया. हम लोग सब घर से काम कर रहे थे, और क्योंकि हमारा बिजनेस डिजाइनर्स के साथ, डिजिटल मार्केटर्स के साथ, कॉपी राइटर्स के साथ, क्लाइंट सर्विसिंग लोगों के साथ चलता है, ये सारे अपने घर से बैठ के कोऑर्डिनेट करते थे हम लोग. और जब लोगों को पता चला कि अखबार में भी कुछ नहीं हो रहा तो ऑनलाइन जाना है, तो हमारे पास आए. वी आर मेकिंग 2 new e-commerce sites for people. वी आर गेटिंग पीपल रजिस्टर्ड ऑन Amazon. वी आर गेटिंग मोर एक्टिविटी डन फॉर पीपल. हाँ, एक क्लाइंट हमारे पास ऐसा भी आया जिसको डॉक्टर्स के लिए ऐप बनवाना है, जो ऐप बना के उनका प्रमोशन करना है. वो ऐप बनाता है, सॉरी, हम लोग, he's an IT guy. But we are doing the digital marketing targeted to doctors who could download his app and then एक कस्टमर अपॉइंटमेंट्स, पेमेंट गेटवेज, एवरीथिंग इज इन दैट ऐप. तो अपने जो उसके उनके पेशेंट्स हैं उनको वो डायरेक्टली सिम्टम्स भेजेंगे, उनके डायग्नोस्टिक्स रिपोर्ट्स अपलोड करेंगे, उस पे से वो डिसाइड करेंगे, वीडियो कॉल का टाइम देंगे, बात होगी, और उस पे वो प्रिस्क्रिप्शन अपलोड करेंगे, उससे पहले उनका पेमेंट आ जाएगा थ्रू ई कॉमर्स. ये पूरी चीज को प्रमोट करने के लिए हम लोग कर रहे हैं. ऐसे ऐसे अलग अलग प्रकार के बिजनेस. तो आज ऑनलाइन रहना बहुत जरूरी है. हर एक को ये देखना पड़ेगा कि वो कौन सा पार्ट है उसके बिजनेस का जो ऑनलाइन जा सकता है. आई कंप्लीटली अंडरस्टैंड कि अगर एक बाल काटने वाला है तो वो बाल सलोन अभी खुले नहीं है, एक बार्बर है, तो ऑब्वियसली वो बाल ऑनलाइन नहीं कट सकते. पर अगर वो कुछ चीजें अपने बिजनेस की ऑनलाइन ले जा सके, जैसे फॉर एग्जाम्पल स्टाइल पहले से डिसाइड हो जाए, ABCDE 10 हेयर कट्स के स्टाइल है, आप डिसाइड कर लो, आप अपॉइंटमेंट ले लो, आप सब कर दो, और सिर्फ फाइनली आपको एक चीज के लिए बाल काटने के लिए बाहर निकलना, तो एक पार्ट तो आप अपने बिजनेस का ऑनलाइन ले गए ना. इसके पास आपके पास कंपेटिटिव एडवांटेज है ओवर अनदर सैलॉन गाय हु डज नॉट हैव दिस फैसिलिटी. सो व्हाट आई एम सेइंग इज, लुक एट योर बिजनेस क्लोजली, लुक एट दैट स्मॉल पार्ट ऑफ योर बिजनेस विच कैन डेफिनेटली गो ऑनलाइन एंड देन डू दैट. द एंटायर डिजिटल बुके इज फॉर यू नाउ. पहले हम सोचते थे कि यार हमारे पास पैसे कम है, चलो सिर्फ फेसबुक करेंगे या सिर्फ इंस्टा करेंगे.
आज की तारीख में बी ऑन एवरी प्लेटफॉर्म. वी नेवर थॉट दैट हम शेल्स को भी टिकटॉक पे ले जाएंगे. हम शेल्स को भी जो फ्री पार्ट्स अवेलेबल हैं ये चैनल के वो सब एक्सप्लोर करो. लिंक्डइन पे भी जाओ, टिकटॉक पे भी जाओ, पिंटरेस्ट पे भी जाओ, यूट्यूब पे भी जाओ. ये सारे आपको प्रेजेंस फ्री देते हैं, कंटेंट डाल के फ्री डालने देते हैं. क्रिएट एज मच कंटेंट इज यू कैन एज मच एंड पुट इट ऑन ऑल दीज चैनल्स. व्हाटएवर विजिबिलिटी यू गेट इज वर्थ. फ्री में कुछ भी एक्सपेंसिव नहीं होता, फ्री में सब कुछ काम का होता है. वीडियोज सबसे ज्यादा देखे जा रहे हैं. कल तक अगर हम बोलते थे यस वीडियो इज द इम्पॉर्टेंट थिंग, टुडे वी आर सेइंग मेक वीडियो द स्पाइनल द वर्टिब्रल कॉलम ऑफ योर एंटायर बिजनेस. हर इंसान वीडियो बना सकता है. हमारे स्मार्टफोन्स में HD है और हर स्मार्टफोन इक्विप्ड है एक ढंग का वीडियो बनाने के. और हर इंसान ये बता सकता है. मैं एग्जाम्पल देता हूँ हमेशा कि अगर आप एक छोटे से स्टोर चलाते हो जिसमें प्लम्बिंग मटेरियल और सैनिटरी मटेरियल मिलता है, आप एक छोटा वीडियो ये बना सकते हो कि ऐसे टाइम पे अगर आपका टैप लीक कर रहा है तो आप उसको कैसे सुधार सकते हो. आपका वॉश बेसिन के साइड में कहीं से लीकेज है तो आप ऐसे सुधार सकते हो. ये कर सकते हो. ये वीडियोज की सबको जरूरत है, इसको जरूरत नहीं है. यस थिंक अबाउट आपका एक कार का रिपेयर का वो है तो आप वीडियोज बना सकते हो कि कैसे आप बैटरी को इस समय ठीक रखो. आप वीडियोज बना सकते हो कैसे कार को स्टार्ट करके कितनी देर चलाना है, कितने आरपीएम से कितनी देर उसको ऑन रखना है ताकि आपकी बैटरी डिस्चार्ज ना हो. अपने बिजनेस के बारे में आप सब जानते हो और छोटे छोटे तरह के उसको एडिट सभी लोग कर सकते हो. हाँ ये है गोइंग डबल सीट. इसका मतलब आज तक हम अकेले ब्रांड को चलाते थे, अब लोगो आप ये देखो आपने अराउंड किससे आप कोलैबोरेट कर सकते हो और कोलैबोरेट करके को ब्रांड करके गाड़ी अपनी डबल पावर से चला सकते हो. कि जो चीजें फॉर एग्जांपल अभी मैंने आपको एक सैनिटरी वेयर वाले का एग्जांपल दिया, तो क्या एक आर्किटेक्ट और एक या इंटीरियर डेकोरेटर मिलके एक जो ये सैनिटरी शोरूम्स है टाइल्स ये वो मिलके एक कोलैबोरेटिव चीज बना सकते हैं. अलग अलग जगह से जूम पे बात कर रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं कि ये टाइल यहाँ लगाई तो कैसा लगेगा. अगर हमको इस समय में घर में सपोज ऑफिस क्रिएट करना है तो कैसे छोटा सा एक ऑफिस बिना कोई खर्चे के क्रिएट किया जा सकता है. एक कॉर्नर सिक्योरिटी ऐसा कैसा बैकड्रॉप क्रिएट किया जा सकता है उसका. अब इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं लगती, सिर्फ इमेजिनेशन लगता है और इमेजिनेशन सबके पास है और फ्री है. कोलैबोरेट करो उन लोगों के साथ जिनसे आपकी कॉम्पिटिशन नहीं आएगी डायरेक्ट, सिनर्जी रहेगी. तो अगर एक आर्किटेक्ट के 1000 फ्रेंड्स हैं फेसबुक पे और एक वो स्टोर वाले के 800 फ्रेंड्स हैं तो सडनली 1800 का ऑडियंस आपको मिल गया नॉर्मल फेसबुक पेज पे लाइव जाते हैं अगर आप कोलैबोरेट करते हैं. तो डबल सीट. योर डेटाबेस इज गोइंग टू बी योर गोल्ड माइन. आई हैव जस्ट 10 मोर मिनट्स टू गो. बिल्ड दिस टाइम टू क्रिएट अ डेटाबेस. हर जगह जो लीड जनरेशन कैंपेन्स हम रन करते हैं तो हम ईमेल आईडी और फोन नंबर मांगते हैं. क्यों? क्योंकि कल को फेसबुक अपनी एल्गोरिथम बदल लेता है. जैसे उन्होंने पेज के लिए बदली तो सडनली जो हमने इतने सारे लाइक्स 5000 लाइक्स अगर आपके पेज पे थे वो वेस्ट हो जाते हैं क्योंकि अब उनके आप 0.5% लोगों तक डायरेक्टली पहुंच सकते हो बिना खर्चा किए. और ये जो डेटाबेस है उनको आप ईमेल्स एसएमएस ये सब हमेशा भेज सकोगे. कोई आप दूसरे मीडियम चैनल चाहे गूगल हो चाहे फेसबुक हो उस पर डिपेंडेंट नहीं रहोगे. जब वो एल्गोरिथम बदलेगा तो आपका सडनली काम किया वो पुरानी मेहनत वेस्ट हो जाए. तो अपना डेटाबेस बिल्ड करने के लिए सबसे अच्छा टाइम है ये. लीड जेन कैंपेन रन करो जिसमें आप उनसे कुछ चीज देके उनका डेटा ले रहे हो, फोन नंबर, ईमेल आईडी एक्सेट्रा. पीपल आर डाइंग बाय थाउजेंड्स, गोइंग बैंकरप्ट, लूजिंग जॉब्स बाय मिलियंस. द होल पॉइंट इज नॉट टू बी इनसेंसिटिव एट दिस पॉइंट. बी वेरी केयरफुल ऑन वॉट एवर यू आर सेइंग, वेदर यू आर डूइंग अ जूम वेबिनार, वेदर यू आर पुटिंग समथिंग ऑन योर फेसबुक. अपनी एक सिंपथी हमेशा जागरूक रखो क्योंकि बाहर जो है बहुत तकलीफ है लोगों को. अभी बहुत जॉब्स जा रही हैं, जाएंगी आगे चल के, लोगों को खाने को नहीं मिलेगा, बहुत तकलीफें रहने वाली है. बी वेरी वेरी सेंसिटिव एज अ ह्यूमन बीइंग एंड द क्रक्स ऑफ इट इज सारी चीजों को अगर समराइज किया जाए तो एक स्लाइड में ट्रैकिंग एक्सपेंसेस अगेंस्ट रेवेन्यू स्टेटस इज अ डेली एक्सरसाइज नाउ. चेकिंग द फिजिबिलिटी ऑफ द बिजनेस मॉडल. बिजनेस मॉडल को रोज चेक करो अपने कि इसमें कोई नई चीज करने की आवश्यकता है. एक शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म सिनेरियो बना के उसके हिसाब से उसको ट्वीक करते रहो. ये मैंने अभी कहा कि 3 months, 9 months, 18 months डाउन द लाइन क्या होगा, प्रिडिक्ट करके उसके हिसाब से अपने बिजनेस पॉलिसीज चेंज करो. बी पेशेंट इन सिक्योरिंग इन्वेस्टमेंट्स. नए इन्वेस्टमेंट्स इतनी जल्दी नहीं आने वाले हैं चाहे बैंक से हो या कहीं और से. तो यू विल हैव टू हैव पेशेंस. क्लैरिटी इन कम्युनिकेशन एंड बिजनेस हाइजीन इज नंबर वन. मतलब आपका कोई भी बिजनेस हो अगर आपका कस्टमर अंदर आता है तो आपका हाइजीन लेवल क्या रहने वाला है कम्युनिकेशन में भी एंड उसके अंदर आने में भी, इसके ऊपर सोचना पड़ेगा. कम्युनिकेट ट्रांसपेरेंटली विथ योर कस्टमर्स. कुछ गलत है तो प्लीज टेल देम. डोंट लेट इट बी एन अनप्लेजेंट सरप्राइज फॉर देम. दे विल टॉक नेगेटिवली अबाउट इट टू मेनी मेनी पीपल आफ्टर दैट.
जो अगर कोई प्रॉब्लम है कि आज आप ये समस्या में हो, आज मत आओ मेरे ऑफिस, थोड़ा सा मैं डिसइंफेक्शन कर रहा हूँ, प्लीज टेल देम दिस बिफोरहैंड। मेंटेन हेल्दी रिलेशनशिप विद कॉन्ट्रैक्टेड पार्टीज, आपके वेंडर्स आपके आगे चल के काम में आने वाले हैं तो वेंडर्स के पैसे मत काटो, रोको मत। कैसे उनके साथ बैठ के एक समन्वय हो सकता है कि यार देखो मेरे को एक महीने में ये देना, एक तारीख को देना था पर मैं तो तीन इंस्टॉलमेंट में आपको, तो ये रिलेशनशिप आपको आगे अपने कस्टमर्स के ऑर्डर फुलफिल करने में काम में आने वाली है। मैनेजिंग एम्प्लॉयज एंड रिलेटेड, मैंने आपके इसके ऊपर कहा कि एम्प्लॉयज को मैनेज करना इसलिए हमें सबसे जरूरी है, कीप योर टीम एंगेज्ड, टीम को खाली मत रखो, इन द सेंस जो खाली होता है ना, इट इज सेड एम्प्टी माइंड इज अ डेविल्स वर्कशॉप, दे विल गेट इनटू डूइंग समथिंग रॉन्ग। सो कुछ ना कुछ काम जो आपके काम में आ सकता है, हर एक इंसान ढूंढ सकता है कुछ ऐसा काम हर एक के लिए, कीप देम एंगेज्ड। एंगेजमेंट का मतलब सिर्फ काम देना भी नहीं है, उनके साथ हंसी मजाक, एक जूम कॉल, फैमिली कैसी है, ये सारी चीजें एंगेजमेंट में आ जाती है। एंड कम्युनिकेशन विद वेरियस स्टेक होल्डर्स बिकम्स वेरी क्रिटिकल। सबसे इंपॉर्टेंट, अबव ऑल, टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर सेल्फ बिकॉज यू आर योर बिजनेस। इफ योर हेल्थ, एज आई सेड अगेन, रोज एक्सरसाइज करो, रोज मेडिटेशन करो, कुछ करो, बट स्पेंड टाइम ऑन, डोंट लेट योर सेल्फ फॉल इन टू अ डिप्रेसिव स्टेट, पेसिमिस्टिक स्टेट या नेगेटिव स्टेट। टेक वेरी वेरी गुड केयर ऑफ योर सेल्फ बिकॉज जब सब ठीक होने तक हमको सर्वाइव करना है, तो पहले मैं सर्वाइव करूंगा तो मेरा बिजनेस सर्वाइव करेगा। एंड आई ऑलवेज एंड विद दिस, जो वॉरेन बफे सेड इट फॉर इन्वेस्टमेंट्स, आई एम सेइंग इट फॉर बिजनेसेस, बी फियरफुल व्हेन अदर्स आर ग्रीडी, बी ग्रीडी व्हेन अदर्स आर फियरफुल। टुडे अदर्स आर फियरफुल अबाउट एवरीथिंग, सो बी ग्रीडी नाउ, गो आउट ऑफ योर वे टू कम्युनिकेट, मार्केट एंड डू थिंग्स विच यू कैन थिंक आउट ऑफ द बॉक्स एंड डू, बिकॉज जब सही सब अच्छा होता है तो सब ग्रीडी होते हैं उस समय, तो सब जब करते हैं तो आप दिखाई नहीं देते हो। आज जब सब डर के बिल के अंदर घुस गए हैं, आपके लिए समय बिल के बाहर जाके नाचने के लिए, एंड बी ग्रीडी टू टेक दैट, टेक्स केयर ऑफ एवरीथिंग। थैंक यू सो मच, इफ यू वांट एनी क्वेश्चंस आंसर्ड आई कैन बी हियर फॉर अ व्हाइल, आई होप दैट मेड सेंस टू यू ऑल। सो द को-होस्ट विल डिसाइड कि कौन कैसे क्वेश्चन पूछेगा, या अगर पूछना चाहते हैं, या दिस इज सफिशिएंट। Thank you, Sanjay ji. Again, you know, I mean, your session is always commendable, out thank of the you. Way. And, you know, I mean, aap ek alag hi perception dete hain, which I'm sure, you know, all the members at EMA really admire you for. Now, the floor is open for Q&A. Maine sabke microphones vaise to mute hain, but you can unmute them. We do not really have any particular flow, but koi bhi agar sawal karna chahe, to aap apna microphone khud hi unmute kar sakte hain. The logo is on the left hand side, niche part mein. Unmute karke you can just throw your question, give your name, and then you know you can ask a question. Yes, so Sanjay sir, I am Huzaifa Azamji. I'd like to ask you a question. Am I audible? Yeah. At this point of time, sitting on 2nd of May 2020, how are we to incite ourselves for the future coming from now? As in, No, we will not be able to. It is all subject to norms. If it is opened or how it is opened, what norms are there? So I think this whole presentation related to, you know, how you ultimately you are responsible to your customer, right? And yes, I sir. Give you an example also. In case you are a battery patient, logi gaadi dead ek mahine se khadi hai. So first thing that I said, what you can do, service is the new sales. If someone has a battery problem, irrespective, I think you should start with service. You can send a person to his place who allowed hai. Log bahar 3 tarikh se allowed hai jana. Theek hai? Yes, sir. So you focus on visibility, communication, battery care ke baare mein tips dena, and service. This is completely allowed. That will make you more relevant than 1000 other competitions in your marketplace. Yes, sir. Thank you so much. Thank you my so pleasure, much. Sir. My pleasure, sir. Anyone else? Any other question? Sanjay bhai. Yes. Hi, Paresh here. Ah, Paresh ji. Hi. Sanjay bhai, how are you doing? Absolutely wonderful. Thank you very much. This is the second time I'm listening to you in the last 8 days. I was with the VMA session also. It's my honor. As usual, it's always a very good experience to listen to you. It's my honor, sir. Thank you so much.
My question is like for a B2B business, how to go about with the digital presence thing like FB, Insta, Pinterest, जैसे जो भी है. सबसे सिंपल आंसर तो मैं आपको इसका दे सकता हूँ कि we will help you go digital as a professional also. And honestly, मतलब आपकी वेबसाइट है क्या? हाँ है ना, है. तो पहले तो आप मतलब हमारा जो ये चल रहा है फ्री वेबसाइट ऑडिट करवा लीजिए कितनी अच्छी है नहीं है. I know, I have written that point. I have written that point. तो हम आपको कुछ सजेशंस तो फ्री में दे ही सकते हैं क्या चीजें उसमें इंप्रूव हो सकती है. बाकी आपका डिजिटल प्रेजेंस कहाँ कहाँ है? फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम है, क्या क्या चीजें हैं? नॉट मच एक्सेप्ट फॉर फेसबुक आई गेस. यस, आई यू शुड. देखिए बहुत सारी बेसिक चीजें आप खुद कर सकते हैं फ्री, थोड़ा थोड़ा पढ़ के. यूट्यूब वीडियोज अवेलेबल है. मैं हमेशा कहता हूँ कि मतलब अगर इफ यू डोंट वांट टू स्पेंड फर्स्ट, सेल्फ लर्निंग इज द बेस्ट. अभी समय सबके पास है, खाली बहुत है हम लोग, और ये बीमारी ने इंश्योर किया कि बहुत समय तक हम काफी खाली रहेंगे. फॉर योर इन्फॉर्मेशन, वी आर वर्किंग बिकॉज़ वी आर इन फार्मा सेक्टर. अरे फिर क्या बात है. तो फिर आपको मैं बोलूंगा कि उसको हमको आउटसोर्स कर दीजिए आपके पास. बट यस, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा यूज ऑल चैनल्स सर, डोंट मिस आउट, बिकॉज उनका जो फ्री पार्ट है ना, फ्री पार्ट इज अवेलेबल ऑन एवरी सिंगल चैनल. सो व्हाई शुड यू नॉट यूज द फ्री पार्ट? फिर स्पेंड कितना करना है वो हम सोच सकते हैं. आपकी आवाज नहीं आ रही. हाउ आर यू? वेरी वेल सर, थैंक यू. गजेंद्र काकपुरे जी, माई क्वेश्चन इज, वी आर इन टू इंजीनियरिंग इंडस्ट्री and some of our clients are in the middle of big decision making. Mm-hmm. So how we can prompt them for going for the decision, or how we can support them for mm-hmm. making such big investment, some few big investment decisions. They are just at the middle of the process. What industry do you belong to, sir? We supply some chemical plants on turnkey basis. Okay. So this is going to be a relatively complex scenario because आपका जो है वो part of capex हो जाता है. Correct. बड़ा decision है. तो if there are two things in this. One is if the industry who is going to be taking your or decision making कर रही है. Correct. Back end उनके पास जो fund availability है वो आगे चलते हुए कैसे रहती है और वो अपनी industry के forward integration में अपनी situation कितनी अच्छी या खराब देखते हैं उसके ऊपर से उनका डिसीजन मेकिंग आगे पोस्टपोन हो सकता है. आई एम नॉट सेइंग पूरी तरह अबॉर्ट हो सकता है, पर डेफिनेटली आगे पोस्टपोन हो सकता है. सो दिस टाइम पीरियड हैज टू बी यूज्ड टू इंश्योर दैट वो आपको भूले नहीं, कम्युनिकेशन जारी रहे. सो यू विल हैव टू थिंक इमेजिनेटिवली टू व्हाट टू कम्युनिकेट विद देम व्हिच इन्फॉर्म्स, गिव गुड इंफॉर्मेशन और गिव्स देम, एंटरटेन्स देम और गिव्स देम सम टिप्स एंड ट्रिक्स एवरी फोर्टनाइट और सो, सो दैट यू आर टॉप ऑफ द माइंड फॉर देम. So those kind of things you will have to deploy between now and whenever, because I'm sure most decisions are going to be postponed given the current scenario. लेकिन अगर हम लेकिन क्या हुआ? Chemical में because of this new scenario, the chemical में कुछ नई opportunities भी बहुत generate हुई है. हाँ बिल्कुल. जैसे कुछ disinfector हैं उनका suddenly market. Yes. जैसे for example हमारा जो plant है उससे based बहुत सारे ऐसे raw material बनते हैं जो डिटर्जेंट में यूज होते हैं. राइट. सो सडनली द डिमांड हैज गॉन अप फॉर दैट. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. सो आई थिंक वी नीड टू कम्युनिकेट दिस टू माय आवर कस्टमर्स. सो द बेस्ट थिंग इज, यू नो, द बेस्ट थिंग आई मीन इन टर्म्स ऑफ जो एक इंडस्ट्रियल कंज्यूमर को इम्प्रेस करता है, एक चीज है टेस्टिमोनियल्स. आपके पुराने कस्टमर के आप वीडियो रिकॉर्डिंग उनके घर पे ही बैठ के वो छोटी सी रिकॉर्डिंग आपकी कर दें कि आपके साथ वो कब से एसोसिएटेड है और क्या हो रहा है और कैसे आप उनको सेटिस्फाई कर पाए हो. तो ये टेस्टिमोनियल बहुत स्ट्रांग वर्क करता है. दूसरा, इफ देयर आर सम टेक्निकल रिपोर्ट्स दैट वर्क्स, राइट, क्योंकि केमिकल जो आदमी खरीदता है वो पैरामीटर्स देखता है. सो इफ यू हैव सम सर्टिफिकेशंस एंड नो दो, आई एम श्योर ऑल ऑफ अस हैव दैट, तो उसको किस तरीके से हम क्रिएटिवली और लेवरेज कर सकते हैं वो देखना होगा हमें. ऐसे जो एविडेंस बेस्ड चीजें हैं अलॉन्ग विद देन आपने सर्विस आपकी, क्योंकि अल्टीमेटली आप टाइम पे सप्लाई कैसे कर सकोगे उसके बारे में अश्योरेंस चाहिए होगा उसको. आज ऑर्डर प्लेस करेगा, एडवांस देगा, so how does he know, because he's new, that you will be able to supply that material on time if the disruptions may. So those kind of questions you will need to answer. So trust ka issue hai, wo cheeze address karni padegi humko. Theek baat hai. Sabse zyada strongly work karega aapke testimonials of your past customers now and how many years, jaise hum bolte hain bahut bade usse, you know, ki hum log ko
33 years हो गए इस business में, और जिस जो पहला हमने client sign up किया था more or less first few months में, वो आज भी हमारे साथ है. So that gives us a huge benefit. सर्विस इंडस्ट्री में 33 साल तक के कस्टमर को सर्विस देते रहना, गलतियां होती हैं. थ्रू दिस 33 इयर्स हमने भी बहुत की होंगी, बट ही नोज आवर इंटेंशंस एंड ऑनेस्टी ट्रांसपेरेंसी. ही इज बीन विद अस फॉर 33 इयर्स, गिव स्पीक सो मच फॉर अस. दोस काइंड ऑफ टेस्टिमोनियल्स विल वर्क. करेक्ट सर, मैं ओम धावानी बात कर रहा हूं. थैंक यू वेरी मच, माय प्लेजर सर. इंसिडेंटली Incidentally, before sir, you start your question, my coordinates are here. In case किसी का question miss भी हो जाता है, तो मेरा phone number, email ID है, मेरा यही number WhatsApp पे भी है. अगर आप मुझे कोई query बाद में भी भेजेंगे, तो I will be able to answer it. ऐसा कोई issue नहीं है. मतलब you can, अगर बाद में कुछ चीज़ दिमाग में आती है, तो if I am competent on answering that, I will do it later also. सर, मैं ओम बोल रहा था, धावरानी परत पड़ा. जी जी बोलिए. सर, मैं furniture business में हूँ. जी. तो उसके लिए आप कुछ सजेशन दे सकते हैं, मतलब आगे और क्या चेंजेस हमने करने चाहिए? सर, मैंने सब कुछ मोर ऑर लेस बता दिया जो मोस्ट ऑफ द बिजनेस वो कॉमन है कि आप आगे गोइंग फॉरवर्ड आल्सो आपको कुछ ना कुछ ऑनलाइन प्रेजेंस क्रिएट करना ही होगा. अभी जो आपकी बहुत बड़ा, आई एम श्योर आप पहले टाइम से बिजनेस में करो, तो एक डेटाबेस ऑफ कस्टमर्स होगा आपका पुराना. yes. उनके साथ कैसे आप संवाद कर सकते हो अब, जो उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है, अच्छा है और एंटरटेनिंग है, एंगेजिंग है, वो आपको मेथड्स डेवलप करने पड़ेंगे. देखिए, व्हाट्सएप फॉरवर्ड को मैं कभी भी वो नहीं मानता, क्योंकि 99% ऑफ द टाइम्स में कोई वीडियो आया, कोई आया, तो मैं खोलता भी नहीं व्हाट्सएप पे, क्योंकि ओवर इनंडेटेड हम उन चीज़ों से. तो कोई अलग चीज़ अलग तरीके से जब करनी पड़ती है, तो उसके लिए थोड़ा सा हमको क्रिएटिव होना पड़ता है, सोचना पड़ता है. तो परतवाड़ा छोटा शहर है, आप मोस्ट ऑफ आप वेल नोन हो गए अगर परतवाड़ा में हो तो ऑलरेडी. बिल्कुल, ठीक है. और आपकी कोई हस्ती होगी अगर आप एएमए में परतवाड़ा से पार्टिसिपेट कर रहे हो तो नहीं. तो आपके इससे कुछ जाएगा तो इंसान उसको सीरियसली लेगा. तो कुछ चीजें आपको अपनी डेवलप करनी पड़ेंगी, जो आप एक बैलेंस बनाना पड़ता है बिटवीन स्पैमिंग एंड कम्युनिकेशन. तो इतना ज्यादा भी ना भेजें कि वो स्पैम हो जाए और लोग देखना बंद कर दें, पर आप इस समय गायब हैं ये भी एहसास ना हो. थैंक यू. राइट, वंडरफुल. आई थिंक वी डोंट हैव मच टाइम. किसी और को कुछ सवाल हो तो बेशक आप संजय जी से डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं. दी मोबाइल नंबर एंड दी ईमेल आई डी इज प्रोवाइडेड इन दी स्लाइड, यू कैन सी ऑन दी स्क्रीन. मैं क्विकली कमलेश जी से कहूँगा, हमारे एएमए के प्रेसिडेंट से, कि टू मेक सम अनाउंसमेंट एंड देन आई कैन सम इट अप. थैंक यू भूपेश. फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल वी रियली आर थैंकफुल फॉर संजय जी ऑन सच अ शॉर्ट नोटिस. इन लोगों ने, संजय जी ने हमारी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया था. दिस इज अ कोइंसिडेंस कि हमारा पहला इंस्टॉलेशन का जो सेशन था वो भी संजय भाई के साथ ही हुआ है, और पहला वेबिनार एएमए का भी संजय भाई के थ्रू हो रहा है. एंड अगेन द सक्सेस रेशियो स्पीक्स दैट द पार्टिसिपेशन वाज अबव 60. दैट्स लाइक गुड लक फॉर अस. Yeah, he's a lucky charm for AMA, because हम लोग संजय भाई डिस्कस कर रहे थे, एक कोर कमिटी है जिसमें कि what to be done and how. तो प्रीति suddenly came with a suggestion कि भाई हमारे ओपनिंग बैट्समैन है तेंदुलकर जी को बुला लिया जाए. तो जैसे हमारी पहली इनिंग अच्छी सक्सेसफुल गई है, तो वेबिनार की इनिंग भी उन्हीं से करेंगे, तो नेचुरली सक्सेस has to come. ऐसा है कि डागा परिवार से जुड़ जाओ ना, तो ये सब फायदे ऑटोमेटिकली मिल जाते हैं हमको भी. नहीं, आप द वे यू स्पीक, द वे यू एक्सप्लेन थिंग्स, दे आर रियली रियली ग्रेट. एंड आई एम ऑनर्ड. या इट्स सच अ नाइस मैनर यू हैव एक्सप्लेन्ड. इसी से सर, हाय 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 कमलेश भाई, क्या हालचाल? सो नाउ अगेन इन द सेशन वी आल्सो प्लान टू हैव सम मोर मिडवीक सेशंस आल्सो. Friends, we all know about Rita Agrawal. She is a very good consultant psychologist. And जिस तरह से अभी हमारा समय जा रहा है, there is a mental fatigueness also. So we thought that let's call her and discuss about mental wellness. Rest of the details and all will be shared. Most probably this will be not only for AMA members, बट हमारी फैमिलीज के लिए, हमारी बेटर हाफ्स के लिए, हमारी फैमिलीज के लिए भी एक, क्योंकि दिस सिचुएशन
unexpectedly came and nobody was prepared. So now, how are we coping up and how things will go in coming days? Lot of uncertainties. So on business front, we have discussed, बहुत कुछ discuss हो रहा है, but mental wellness from front पे हम लोग बहुत कुछ नहीं भी कर पा रहे हैं. Of course, we have been reading, but we are overburdened with some news and media and television. So I think it is good and great to listen to the personality. She is a well-known personality pan India, and luckily she has accepted. So please reserve your time on Wednesday evening, same time, 5:30. We'll inform you. We'll try to keep it again 1 hour session on mental wellness for the entire family of AMA. Rest of the details will be shared. Thank you once again, Sanjay Bhai. My pleasure. Thank you. Thank you, everyone. It was wonderful presentation. All the participants today. You have been really kind and really good enough. मतलब मैंने काफी सुना है कि वेबिनार्स में बहुत दिक्कत होती है, ऑर्गेनाइजेशन में बहुत दिक्कत होती है, but frankly, you know, it wasn't really much of a big deal with all you wonderful people with us today. I think this is going to be the trend we at AMA are going to follow for next few sessions. So आप सभी से दरख्वास्त है कि कृपया ऐसी तरह अपना सहयोग बना के रखें. And with this, I would officially like to conclude today's session. Once again, thank you, Sanjay ji. We'll be connected. Thank you, sir. Yeah. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. I'm ending the meeting. Yes. Thank you. Okay. Yeah.